सो व्हेन वी टॉक अबाउट फिजिक्स, तो जनरली हम सबको पता है कि फिजिक्स की जब हम बात करते हैं देन वी आर टॉकिंग अबाउट सब्सटेंसेस, सॉलिड्स के, लिक्विड के, गैसेस के फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं. फिजिक्स इज गोइंग टू डील विथ नॉट द केमिकल प्रॉपर्टीज, नॉट बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी. फिजिक्स इज गोइंग टू डील विद द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सब्सटेंसेस. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सब्सटेंसेस, so firstly we should know how many types of physical properties are. So we have distributed physical properties of substances in eight parts, I mean majorly seven parts. That is, you all can see on the screen, this is mechanical, general, thermal, acoustic and electrical, magnetic, optical, atomic and nuclear. So if you take any substance, that substance is either it is in rest or in motion. So that part is going to be dealt with mechanical property. Then we try to know that substance is solid, liquid, gas. If it is solid, how solid it is. If it is liquid, what is its viscosity. If it is gas, what is its root mean square velocity of its molecules and all that. So these are the general properties. And when we talk about the temperature, heat exchange from one body to another body, that is called thermal property. And when we try to see that what kind of how the sound is produced through a body, what kind of sound, you know that every kind of body, like for example, I would like to show you something. Like I have taken this pen in my hand, and if you go for this, the sound is this. Or agar main iske alawa koi dusra substance le lu, if I take this substance and I do it like this, the sound is different. See, you can hear this sound. And if you hear this sound, these two sounds are different. So every substance have its own acoustic. वो क्या आप जैसे आपकी voice, मेरी voice different है. So everybody has its own acoustic character. So that is substances के acoustic characters को पढ़ते हैं. Then the substances के through current pass हो सकता है कि नहीं हो सकता है. We study electrical character over here. Then substances are magnetic or non-magnetic. Means उसको magnet से attract किया जाए. मैग्नेटिक फील्ड में लाया जाए तो वो अट्रैक्ट होता है या नहीं होता है, दैट इज कॉल्ड मैग्नेटिक कैरेक्टर्स. एंड इज इट मतलब इज इट ओपेक और ट्रांसपेरेंट, और फिर उसके थ्रू लाइट पास हो सकती है कि नहीं पास हो सकती है. एंड इफ वी हिट अप इट, व्हाट काइंड ऑफ रेडिएशन इट कैन गिव टू अस, सो दैट इज ऑप्टिकल पार्ट. एंड व्हेन वी ट्राई टू स्टडी द सब्सटेंस दैट हाउ इट इज मेड ऑफ एंड एटम्स मॉलिक्यूल्स न्यूक्लियस जो उसके अंदर इन्वॉल्व है उसको बनाने में, then that is atomic and nuclear. तो इन आठ तरीके के फिजिकल प्रॉपर्टीज को हम लोगों ने अलग अलग ब्रांचेज ऑफ फिजिक्स में पढ़ते हैं. मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के लिए वी हैव मैकेनिक्स, दैट वी हैव ऑलरेडी डन इन क्लास 11. जनरल प्रॉपर्टीज को के लिए हम लोग टॉपिक जो पढ़ते हैं उसका नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर. एंड थर्मल प्रॉपर्टीज को पढ़ने के लिए हम हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं. और एक कॉस्टिक के लिए हम लोगों ने वेव्स एंड साउंड पढ़ा हुआ है, दैट इज इन क्लास 11 का लास्ट के सेक्शंस में. Now when we are in class 12th, then we have to talk about electrical properties. So electrical properties ko deal karne ke liye, we have two branches in physics, that is electrostatics and electrodynamics. And magnetic property ko padhne ke liye, humare paas the branch is called magnetostatics actually, but here I have written magnetism. And then we study optics, where hum log light ke geometrical behavior ko, matlab when we say geometrical behavior of light means if light rays falls on a surface, how it's reflect, how it is refracting, so that is geometrical part of that. So that we deal in optics. And when we try to understand ye light interference kaise banata hai, diffraction kaise banata hai, light as a wave kaise deal karta hai, that we also study in this portion, that is called wave optics, and this is called modern physics. So in class 12th we have these branches of physics: electrostatics, electrodynamics, magnetism, optics and modern physics. I hope you all have understood this. Yes? Yes sir. That's good. So, yes sir. Right. Ab hamare we know that ki class 12th has two books of NCERT, right? So first book of NCERT deals with this eight units. So I should tell you, in the first eight units of NCERT, that is in the first book, we have to deal with electrostatics, electrodynamics and magnetism.
ये थ्री यूनिट थ्री ब्रांचेस जो हैं फिजिक्स के, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स एंड मैग्नेटिज्म, इन तीनों ब्रांचेस को हम लोग फिजिक्स के फर्स्ट बुक में पढ़ते हैं, दैट इज 1 to 8। एंड जो ये दूसरा लाइक ऑप्टिक्स एंड मॉडर्न फिजिक्स है, तो ऑप्टिक्स को पढ़ने और समझने के लिए हमें ये 1 to 7 सारे के सारे चैप्टर आने चाहिए। एंड सी, टू स्टडी ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इज अ ब्रीज, लाइक यू नो व्हेन यू आर ट्रेवलिंग फ्रॉम वन बैंक टू अनदर बैंक देयर शुड बी अ ब्रीज। सो आफ्टर स्टडिंग दिस ऑल, इफ वी एंटर टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर टॉपिक, सो देयर इज अ ब्रीज एंड दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और ये चैप्टर वैसे तो बोर्ड के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत कम वेटेज है, बट फिजिक्स के नजरिए से ये हाईली इंपॉर्टेंट है। द वन हु वांट्स टू अंडरस्टैंड फिजिक्स वेरी वेल, उसके लिए ये बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, ऑल्दो इट्स वेटेज इन बोर्ड इज वेरी लेस। सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को वही समझ सकता है जो 1 to 7 तक के सारे चैप्टर्स को, सारे यूनिट को बहुत अच्छे तरीके से समझा हुआ है। सो दिस इज योर फर्स्ट बुक एंड वी विल डिस्कस बुक 2 लेटर ऑन, आई मीन दैट इज नॉट रिक्वायर्ड सो मच टू डिस्कस। तो व्हाट आई एम गोइंग टू डील इज लाइक फर्स्ट बुक के अंदर जो हमारे पास यूनिट 1 है, व्हाट इज यूनिट 1 इज गोइंग टू डिस्कस, दैट इज गोइंग टू डिस्कस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। यूनिट 2 इज ऑल्सो गोइंग टू डिस्कस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पार्ट 1, 3 एंड 4। ये जो आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक करंट और मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, दिस इज इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पार्ट 1 एंड 6 एंड 7 इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पार्ट 2 एंड दिस फिफ्थ वन इज दैट इज मैग्नेटिज्म, जो यहां पे हम बात कर रहे थे, दिस इज मैग्नेटिज्म। So we will talk about electrostatics part 1 and we should start from there, and that talks about electric force and electric field. So I would start from this particular part, that is electric force and electric field. Any query, any of you? No sir. All right. Okay. No sir. So all right. So now this second sheet I'm going to discuss with you, right? Okay. So tell me Sakshi, what is the top heading you are able to see? Kya dikh raha aapko top heading? Sir, electrostatics. Statics, right. And niche kya likha hua? What we know that? Study of charges at rest. Rest. So, आप लोगों ने, आपके स्कूल के टीचर्स ने, दोनों को अलग अलग टीचर पढ़ाते होंगे स्कूल में, सो यू जस्ट लेट मी नो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का डेफिनेशन आपने क्या सीखा है? व्हाट डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यू हैव गोन थ्रू? यस प्रीता, यू टेल मी। प्रीता? यस सर। हाँ, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स? सर, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की डेफिनेशन the study of any charge that we study which is at rest. Right. Yeah, this is what actually generally taught. Sakshi, am I right? This is what you have also studied? Yes, sir. Right. So, you know, this is what every teacher, every book says like this. And इस बात को जब हम पढ़ते हैं books में, तो हमारे दिमाग में एक imagination develop होता है इस बात से. Like we know that, what we know that electrostatics is what? Study of charges at rest. If I ask you yes or no, your answer is yes. Okay. So when we talk about charges, to main ek chhota sa aapko ki dekho, there is a body A that is neutral, there is a body B which is positively charged, and there is a body C which is negatively charged. Right. Now I start talking to you from here. Ki aap mujhe bataye. This has become little more bigger. Right, just a minute. So what can you read, Pritha, what is written here, this question? Can you read for me? Yes, sir. Which one is example of charges at rest? At rest. And if you look at this, these are the four options I have placed here. This is option A, option B, option C, and option D. And if you look at this, option A, I have placed, this is a body B. The name of the body is B. This body B is fixed on a stand, and that stand is grounded. Means this cannot travel at all. And there is a body A which has a charge of -3 coulomb, and that is also fixed on a stand, and that stand is grounded. And now here, the same body, let's suppose main is body A ko yahan se hata karke seedha free kar do, isko stand pe fix na karu, and this body A which is having -3 coulomb charge is now traveling with 10 meter per second. And there is option D where I say all. Now the question is, which one is example of charges at rest? So
Pritha, you first and then Sakshi, you. You tell me what is your answers in this case. Come on. Sir, I think A is the answer. I think. Okay. And Sakshi, you? Yes, Sakshi. Yes, sir. What's your answer? Sir, can I ask you the difference between A and B? So, because they both are rest. Yeah, that's correct. I mean, this is just, I have given you two options. There is no difference. Like, the difference is this is body B. It has a plus 5 coulomb charge. And A is having a minus 3 coulomb. That's the difference. That's all. Otherwise, both are at rest, no doubt. You tell me what is your answers. So, A. A. See, I mean, हो सकता था कि आप ये भी कह सकते थे कि I would say B. मतलब ज़्यादा ज़्यादा अगर आप बहुत broader बनो तो बोलो कि okay, my answer is A and B both. Right. And बहुत कम लोगों का ध्यान इस बात पे जाएगा कि answer D होएगा all. I should tell you the actually answer of this question is D, that is all. Now, tell me actual, I told you the actual answer is D, that is all. मतलब which one is example of charges at rest तो मैंने आंसर बताया है all लेकिन आपने आंसर A या B क्यों चूज किया why not you have chosen C यानी कि आपने C को neglect क्यों किया तो आपके दिमाग में ये लगा अरे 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 इसके ऊपर minus 3 coulomb है it is traveling by 10 meter per second it is a moving so it is not at rest therefore it is not a case of charge at rest यानी कि आपने so I was saying that कि if you talk about this ki the definition I was saying that ki now electrostatics ka jo definition humne socha hai ki bhai charges at rest now I say that the definition is not wrong actually but jo meaning nikal ke aata hai hamare ko electrostatics se hum jo matlab samajhte hain charges at rest ka wo kuch aisa hi matlab samajh lete hain hum aur fir hamare se galti ho jati so now my job is to firstly make you understand what should be electrostatic how we should define this electrostatics so I told you what is the answer of this question over here answer of this question is D all right so let's see now we will go for this particular question Pritha you read this question can you read this yes sir read this question there are two stationary bodies which are having plus 2 coulomb and minus 2 coulomb respectively if they are connected by each other then what will happen first part through an insulating material and second part through conducting wire so on what will happen mein do options hai kya means what will happen a or b mein se kya read this no change in value of charge on each and these charge will be transferring from one to another okay so Pritha you have read the question Sakshi can you tell me what should be your answer in this A and B part. Yes, Akshay. Yes, sir. One second. Pritha, you also read your questions very properly and prepare your answer. Yes, sir. So my answer will be B. The charge is transferring from one to another. Another, but in which case? Sir, in an insulating, in a conducting wire. In a conducting wire. In second case, and in first case? Sir, it is an insulating material, so no charge. No change in value of charge. Yes. And that's a perfect answer, right? Now, you see, मैंने इस क्वेश्चन से आपका ध्यान हटा करके एक नया क्वेश्चन बनाया. मैंने यहाँ पे बड़ी आसानी से एक वर्ड को चिपका रखा है यहाँ पे स्टेशनरी यू सी देयर आर टू स्टेशनरी बॉडीज राइट मींस देयर इज अ बॉडी ए एंड बॉडी बी एंड दे आर स्टेशनरी दे आर फिक्स्ड एंड इट हैज अ प्लस 2 कूलम एंड द अनदर हैज अ माइनस 2 कूलम एंड इफ दे आर कनेक्टेड बाय ईच अदर अगर आपने उन इंसुलेटिंग रॉड से कनेक्ट कर दो और कंडक्टिंग रॉड से कनेक्ट कर दो सो फाइन योर आंसर इज नथिंग रॉन्ग आई मीन इवन इफ दिस इज स्टेशनरी बट यू अंडरस्टैंड This body A and B are static, right? Body A and body B are static.
बट यू सी इन दिस केस, एक केस में जब इंसुलेटिंग से आप लोगों ने कनेक्ट किया तो यू अंडरस्टैंड के ओके इनके वैल्यूज ऑफ चार्जेस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और अगर आपने कंडक्टर से चेंज लगा दिया तो उसके चार्जेस चेंज हो जाएंगे. इज दिस ओके ना? सो व्हाट वी मेड आउट फ्रॉम दिस क्वेश्चन कि यहाँ पे हमने ये देखा कि बॉडी ए और बॉडी बी स्टेटिक है, इंसुलेटिंग कनेक्ट किया तो भैया उनके ऊपर जो चार्जेस हैं दैट विल रिमेन सेम, यानी कि वैल्यू ऑफ चार्ज विल नॉट चेंज. एंड अगर हमने कंडक्टिंग मटेरियल से कनेक्ट कर दिया तो यू नो दैट द वैल्यू ऑफ चार्ज विल चेंज. ओके, नाउ आई विल टेक यू टू अनदर स्लाइड एंड देन वी विल क्लब दिस ऑल एंड देन वी विल ट्राई टू हैव द प्रॉपर लर्निंग एंड प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग की हमें एक्चुअली आना क्या चाहिए, हमें पता क्या होना चाहिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का मतलब. सी, सो दिस इज फिगर वन. राइट, दिस इज फिगर वन. दिस इज अनदर क्वेश्चन. We have discussed two questions right now, or now we are talking about the third question. This third question mein, aap zara meri taraf dekhenge, you look not towards the screen, you look at my video, I mean where I am speaking, jahan pe aapke computer pe dikh raha ho. See, there is a body A having charge plus 2 coulomb. There is a body B charge of minus 2 coulomb. And they are connected by a rod, that is non-conducting rod. And now if A and B are turning like this, for this. So this is how I have shown you. A plus 2 coulomb, B minus 2 coulomb. And this is connected by a non-conducting rod. This is the axis about which this is being rotated, right? Now here in this case, Sakshi, can you tell me ki inko jo hum log rotate kara rahe hain, usme rotation ke liye jo angle of velocity chahiye, how much angle of velocity I have written on the sheet? 10 radian per second. Per second. So 10 radian per second. And can you read from there ki these two bodies are being turned anti-clockwise or clockwise? Aapko kya dikh raha hai? Anti-clockwise or clockwise? So anti-clockwise. Anti-clockwise. Right. So anti-clockwise these two bodies are traveling, right? So now my question in this figure one is, but the question connected to figure one is that if A is having plus 2 coulomb, B is having minus 2 coulomb, connected by a non-conducting rod, and these two bodies are being rotated about an axis passing through their center by 10 radian per second. Which one is correct? Which statement is correct related to this figure? Charges on each will remain same or charges will change? Figure one mein. Come on. I'm waiting for your answer. The charges on each will remain same. Okay, right. Sakshi, you also go with this answer? Yes, sir. Good. And now what will happen in this figure two? This is the same figure. And what I have changed in this insulating rod ke jagah maine conducting rod likha hua hai. Right. And now which one is correct? Kya answer hoega? Yes, come on. इसमें भी अनचेंज रहेगा. इसमें भी अनचेंज रहेगा. Now in above question, means in this question, in which case charges are at rest? सवाल है. Now in above question, in which case charges are at rest? बताइए. Figure one. Right. And I mean, I feel so, I should say, I don't feel happy when students give answer like this. You see, how can you say charges at rest पे? तुम्हारे charges at rest का क्या मतलब था इसका मतलब? Figure one पे तुमने charges at rest इसलिए कहा ना क्योंकि इसके ऊपर जो 2 coulomb है और जो इसके ऊपर minus 2 coulomb है, वो same रहेगा? मतलब वो charge की value change नहीं होगी, इसलिए charges at rest कहा आपने, right? Yes. And इसमें आपने बोला charges at rest पे नहीं है क्योंकि इसकी value change हो रही है. तो यहाँ तो आपने ये interpret किया कि charges rest का मतलब कि इसके ऊपर जो value of charge है, वो change नहीं हुआ. और पिछले क्वेश्चन में जो फर्स्ट क्वेश्चन था, लेट मी ब्रिंग दैट अनदर शीट हियर. सो हियर व्हाट डू यू से
the value of why this body was not a case of charges at rest? Because it's moving. It's a moving. तो अभी जो मैंने जो क्वेश्चन आपसे थ्री नंबर दिखाया तो क्या उसमें ए और बी आर नॉट मूविंग? Yes. So air moving ना? Hmm. So now see here charges at rest का मतलब आपने लगाया body at rest. Right. Or there you are saying कि okay value of charge. तो you see what is creating a puzzle? What's wrong? तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक का डेफिनेशन पढ़ाने वाले लोग जो भी पढ़ाते हैं बुक से या इधर उधर से दे एक्चुअली लैक सम डीपर नॉलेज. अगर हम इस बात को कुछ ऐसे रखें जब हमें लगता है कि अगर हमारी कोई बात मिसअंडरस्टूड हो रही है और लोग अलग तरीके से उसको इंटरप्रेट नहीं कर रहे हैं तो हमें उसको और सही शब्दों का इस्तेमाल करके उसको समझाना चाहिए. सो आई एम गोइंग टू टेल यू वॉट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स नाउ. मैं इन सारी समस्याओं को सॉल्व कर दूंगा by changing the definition in a proper manner. So let's go to that sheet again. आप लोगों को लूप समझ में आ रहा है ना कि कहाँ गलती हो रही है? हो रही है ना गलती आप लोगों से? Yes, sir. Yes, right. So and see अगर हम electrostatic का definition नहीं समझ पा रहे हैं ठीक से and फिर आप समझ सकते हो कि उस केस में आपके लिए क्वेश्चन सॉल्व करना कितना मुश्किल हो जाएगा. So that's what I now look at this. So मैंने ये चार questions के बाद मुझे समझ में आया कि students के सामने मैंने उनकी problem रख दी, खड़ी कर दी. तो मैंने लग देखो बेटा electrostatics को जानने के पहले now you guys have to look at my face. You see इस growth स्टैटिक वर्ड का मतलब क्या होता है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टैटिक? लाइक अभी आप कुर्सी पे बैठे होंगे या बेड पे बैठे होंगे जहां भी बैठे होंगे अगर आपसे पूछा जाए आर यू मूविंग आंसर इज नो यू आर एट रेस्ट. ओके अच्छा टेल मी क्या मेरी मेरी वो उम्र है जिसमें मेरी हाइट बढ़ेगी? डू यू थिंक मेरा हाइट अब बढ़ सकता है? नहीं बढ़ सकता. तो इसका मतलब कि मेरे हाइट में कोई ग्रोथ नहीं हो सकता. इसका मतलब मेरा हाइट स्टैटिक रहेगा कि नहीं रहेगा? मेरा हाइट भी स्टैटिक रहेगा. इसका मतलब स्टैटिक वर्ड का मतलब क्या होता है? स्टैटिक वर्ड का मतलब होता है नो चेंज. समथिंग व्हिच इज नॉट चेंजिंग इज कॉल्ड स्टैटिक. सो अगर कोई चीज चेंज नहीं हो रहा है इफ समथिंग इज नॉट चेंजिंग देन इट इज कॉल्ड स्टैटिक. तो इसके दो मायने हैं. एक अगर पोजिशन चेंज नहीं हो रहा है तो बॉडी इज सेड टू बी एट रेस्ट. और अगर किसी की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है या कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही है तभी हम उसको कह सकते हैं कि वो स्टैटिक है. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब यहाँ पे एक्चुअली ये है कि अगर कोई बॉडी है और उस बॉडी के ऊपर चार्ज है. अब प्रथा अपना माइक बंद करो बेटा भी. अगर कोई बॉडी है और उस बॉडी के ऊपर चार्ज है और उस चार्ज की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है तो अगर उस वैल्यू चेंज नहीं हो रही चार्ज की वैल्यू चेंज नहीं हो रही देन व्हाट वी कैन से Okay, the value of charge is static. वो constant वो चीज़ नहीं हो रहा है. So that is how we should say that कि static charge को define किया है. A charge is said to be static if its value is not changing, whether the body which acquires this charge is at rest or in motion. I should say that यहाँ पर acquires में एक C छूट गया है. That's a mistake. Anyway. So a charge is said to be static if its value is not changing, whether the body which acquires this charge is at rest or in motion. So electrostatics का मतलब हम किसके बारे में पढ़ना है? Body at rest या charge at rest? Hello, we are saying body which has a charge, that charge value is not changing, whether body is at rest or in motion. Now, I would like to take you. क्या ये यहाँ पर पूछा नाउ इन अवर क्वेश्चन इन विच केस चार्जेस आर एट रेस्ट? ओब्वियसली इसमें क्योंकि इसके ऊपर दो कूलम भी रहना है चाहे बॉडी मूव करे या ना करे. बट इस केस में चार्जेस रेस्ट क्यों नहीं है? क्योंकि भैया इस दो कूलम और माइनस दो कूलम के बीच में चार्ज का एक्सचेंज होगा. एक दूसरे इनकी इनकी वैल्यू एक दूसरे को न्यूट्रलाइज हो जाएंगे. यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा यहाँ जाएगा इसकी वैल्यू कम होती जाएगी इसकी वैल्यू कम होती जाएगी यानी कि चार्ज की वैल्यू चेंज होता जाएगा. तो वो स्टैटिक चार्ज का केस नहीं. सो Have you bettered your knowledge about electrostatics now?
आपको समझ में आया अब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स क्या मतलब है? यस सर। राइट, सो नाउ वी आर प्रिपेयर्ड कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। अच्छा, अब अगर मैं आप लोगों से सुनना चाहूंगा, सो लेट्स सी, आई मीन आई वुड लाइक टू लिसन फ्रॉम साक्षी फर्स्ट, कि व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक्स? अब आप बताइए, आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का क्या मीनिंग है आपके हिसाब से? दैट द चार्ज रिमेंस कांस्टेंट वेदर द बॉडी इज मूविंग और नॉट मूविंग। यस राइट, मींस अगर ओके एंड प्रीता यू सर सेम, द चार्जेस रिमेन कांस्टेंट वेदर द बॉडी इज मूविंग और वेदर द बॉडी इज एट रेस्ट। हां, तो ये रटने जैसा लग रहा है या साफ साफ लग रहा है? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की बात हो रही है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी स्टैटिक है, मतलब चार्ज स्टैटिक है, मतलब चार्ज चेंज नहीं हो रहा है, दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक। बॉडी पे हमारा फोकस नहीं है, बॉडी रेस्ट पे या मोशन पे, दैट इज नॉट आवर फोकस। आवर फोकस इज ऑन द वैल्यू ऑफ द चार्ज ऑन द बॉडी, दैट इज चेंजिंग और नॉट, बॉडी इज आइदर मूविंग और नॉट मूविंग, सो दैट्स व्हाट इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो ये स्टैटिक चार्ज का डेफिनेशन है, ये स्टैटिक चार्ज का डेफिनेशन है। इलेक्ट्रोस्टैटिक को क्या कहेंगे? व्हाट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक? Now I'll take you to the next sheet now. अभी तक आप लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा है? You are enjoying this lecture? Yes. Right. Okay. So now we are saying that visible this one? Yes, sir. Yes, sir. यहाँ पे एक कॉमा डाला हुआ है इस जगह पे, तो सिर्फ साक्षी आप कॉमा के पहले तक पढ़ो। Electrostatic, a branch of physics in which we study properties and phenomena related to bodies having static charges. मतलब हम body से related नहीं पढ़ रहे हैं, but body जिसके ऊपर static charge है, उसकी properties और उसके उससे related जो phenomenon है, that we are studying. That is called electrostatic. So when we talk about electrostatics, that is this much. Branch of physics in which we study properties and phenomena related to bodies. Having static charges. You see, this is underlined static charges. Now, actually, electrostatic का definition हम इतना देने से भी चल सकता है हमारा काम. But my job is to make you more richer in this knowledge of the topic, right? So I have extended this definition to its fullest. See, now saying that कि branch of physics in which we study properties and phenomena related to bodies having static charges. Their effect in terms of electric field and electric potential, their interaction as electric force, and finally their stories in terms of electric capacitor. मतलब एक बॉडी के ऊपर चार्ज आया, चार्ज आने से क्या हुआ जी, वो दूसरे बॉडी पे क्या इफेक्ट डालता है, दैट इज उसका फील्ड और पोटेंशियल पढ़ेंगे। अच्छा, एक चार्ज बॉडी दूसरे चार्ज बॉडी के साथ कैसे इंटरेक्ट करती है, तो हमने उसका इंटरेक्शन पढ़ेंगे, दैट इज इलेक्ट्रिक फोर्स। और फिर वो बॉडी के ऊपर चार्ज आया कैसे, उसकी स्टोरेज कैसे, किसी बॉडी के ऊपर और चार्ज बढ़ाएंगे, तो उसको हम कैपेसिटर कहते हैं। सो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो हमने आपको पीछे फर्स्ट जीरो शीट में डिस्कस किया था मैंने, कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को हम लोग दो पार्ट में पढ़ते हैं हमारे एनसीईआरटी की बुक में। So this is unit 1 and this is unit 2. Unit 1 talks about force and field. So I have told you unit 1 ke andar actually detailed knowledge ye hai ki hame electric force padhna hai, electric field padhna hai, Gauss theorem padhna hai. Ye Gauss theorem matlab jaise ki sequence hai, aasan hoga usse zyada difficult hoga ya aur difficult hoga. So this is about electric force. And where we are talking about, to bhaiya theek hai, once the body is charged, it has acquired charge, to bhai uska impact kya hoga? That is electric potential or electric field के form में, और फिर उसको store कैसे करेंगे electric capacitor। तो ये unit 2 में हमारे पास दिया है। I should very frankly tell you कि ये ना concise करके दिखाया गया। Actually आपको 5 units पढ़ने हैं। The first unit is electric force, the second is electric field, the third is Gauss theorem, the fourth is electric potential and the fifth is electric capacitor। ये बहुत बड़ा unit है। I must remind you, आपने देखा होगा कि motion in a straight line एंड वेक्टर स्कूल में कितना जल्दी पढ़ा दिया जाता है, बहुत छोटा बना के पढ़ा दिया जाता है। एंड द वन हु डू नॉट अंडरस्टैंड द फर्स्ट टू चैप्टर्स, उसकी फिजिक्स में कहीं तो बुनियाद नहीं खड़ी हो पाती। ठीक उसी तरीके से 12th क्लास में ना ये सबसे बड़ा यूनिट है। अगर आपने ये समझ लिया बहुत अच्छे तरीके से, देन ओनली यू कैन गो फर्दर टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी यूनिट फर्दर बीइंग स्पेसिफाइड इन योर सिलेबस। सो नाउ वी विल टॉक दिस इलेक्ट्रिक फोर्स। अच्छा जी, अब इलेक्ट्रिक फोर्स अगर हम पढ़ने जाएंगे तो इलेक्ट्रिक फोर्स का मतलब दो बॉडीज के बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स की बात करेंगे, तो भाई दोनों के ऊपर या किसी एक के ऊपर चार्ज तो होना चाहिए ना। लाइक इफ आई टेक टू न्यूट्रल बॉडीज,
तो क्या वो दोनों न्यूट्रल बॉडी एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे क्या? इलेक्ट्रिक फोर्स होगा क्या उनके बीच में? नहीं होगा। तो इसका मतलब उनके बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स तब होगा ना जब उनमें से किसी एक के ऊपर चार्ज हो या दोनों के ऊपर चार्ज हो। एक के ऊपर चार्ज होगा तब भी कोई सिचुएशन बन सकती है कि वो अट्रैक्ट होगा, वो लेटर ऑन विल डिस्कस। और अगर दोनों के ऊपर चार्ज होगा तो या तो अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे, डिपेंडिंग अपॉन व्हाट टाइप ऑफ चार्जेस दे आर। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है इफ यू लुक एट इन दिस डेफिनेशन, राइट? सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है चार्ज। तो चार्ज को समझना जरूरी है। तो यू जस्ट लेट मी नो, लाइक इलेक्ट्रिक फोर्स टाइटल को हम लोग समझने के लिए चल रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग चार्ज को समझेंगे। सो यू गाइस जस्ट विदाउट लुकिंग ऑन दिस पोर्शन, आपकी अपनी समझ क्या है, व्हाट इज चार्ज? प्रीता, व्हाट इज चार्ज? सर, चार्ज इज एनी काइंड ऑफ, चार्ज इज अ नंबर ऑफ, यू सी, आई मीन दिस इज हाउ, यस साक्षी, यू टेल मी। You know that that's what I would like to say, that कि किसी भी चीज की समझ इतनी बेहतर होनी चाहिए कि मतलब you know we all are rich in vocabulary, right? You all are being educated so well. तो अगर knowledge आपकी किसी चीज की समझ बेहतर है ना तो वो खुद बखुद statement बन के सामने आ जाएगा। Now I should tell you. अगर suppose कर लो, मैंने यहाँ पे मैंने charge, electric charge क्या होता है इसको समझने और समझाने के पहले मैंने एक बड़ी normal बात यहाँ discuss की है। मैंने लिखा चार्ज ओब्लिक चार्ज्ड और फिर यहाँ लिखा इन जनरल। अभी आप नीचे मत देखोगे क्या लिखा हुआ है, अभी इसको पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। चार्ज एंड चार्ज्ड, ओब्लिक चार्ज और इन जनरल क्या मतलब है उसका? तो मैंने एग्जांपल की बात बताई। अच्छा एक बात बताओ, एक यहाँ पे एक नॉर्मल फेलो है, उसका क्या नाम लिखा मैंने यहाँ पे? अखिल, एम आई राइट? तो ये अखिल नाम का एक नॉर्मल बंदा है। If Akhil नाम का ये normal बंदा आपके सामने बैठा है, he is behaving very normal and suddenly he become very much excited of something, right? Let's suppose आपने उसके सामने एक offer रखा, Akhil आज ना let's make a very very nice drawing, and जैसे ही आपने drawing की बात की तो he started being excited. जैसे वो excited हुआ आपने उसको पहचान लिया कि he is excited. Why? Because he is not behaving normal. एंड अगर वो आपके ड्रॉइंग का नाम सुन करके इफ यू बिकम्स डिप्रेस्ड, लुक आई डोंट नो हाउ टू मेक अ ड्रॉइंग, तो अब उसके बिहेवियर देख करके आपको पता चल जाएगा तो ये तो डिप्रेस हो गया यार सुन करके। सो इन आइदर ऑफ केस, वेदर ही इज एक्साइटेड और डिप्रेस, आपने उसको पहचाना कैसे कि अब वो नॉर्मल नहीं है? उसके बिहेवियर से। नाउ इन अ सिमिलर वे, अगर आपने ड्रॉइंग का नाम लिया उसको बनाने के लिए एंड सडनली ही स्टार्टेड लाफिंग लाउडर लाउडर लाउडर, और अगर वो क्राई करने लगे तो सेम सिचुएशन विल हैपन। एंड लेट्स सी, ही मेड द ड्रॉइंग एंड ही बिकेम वेरी सक्सेसफुली, ही बिकम वेरी सक्सेसफुल इन मेकिंग द वेरी गुड ड्रॉइंग, तब भी उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा, ही विल मेक हिज कॉलर अप समथिंग लाइक दैट। एंड इफ ही मेक्स अ वेरी पुअर ड्रॉइंग, ही बिकम फेल्ड, तो यू कैन सी हिज फेस। नाउ my question is, if Akhil is excited or depressed, Akhil is laughing or crying, Akhil is successful or failing, tell me ki ye excited, laughing, successful hona aur depressing and crying and failed hona, then ye behavior normal se different nahi hai? Yes sir. Yes sir. Hai to jab wo normal se hat gaya to iska matlab wo abnormal ban gaya aur wo neutral nahi raha, तो वो बिहेवियरली लेट सपोज एक्साइटेड है तो हम उसको क्या कहेंगे? क्या हम उसको एबनॉर्मल कह दें, कह सकते हैं कि ही इज नॉट बीइंग नॉर्मल, ही इज बीइंग एक्साइटेड? लेकिन अगर हम थोड़ा ये वर्ड यूज करें, ओ कम ऑन, बाय लिसनिंग दैट ही वांट, वी आर गोइंग टू मेक अ ड्रॉइंग, ही बिकम चार्ज्ड बिकॉज इट वॉज हिज टैलेंट, सो ही बिकम एक्साइटेड। एंड नाउ आई एम सेइंग दैट कि बाय लिसनिंग दैट वी आर गोइंग टू मेक अ ड्रॉइंग, he is totally discharged because he knew that he can never make a drawing, so he is depressed. So here he is discharged, or you can say he has lost his potential, matlab negatively ho gaya ki negatively charged ho gaya. So ye emotions hain, positive emotion, negative emotion, positive emotion, negative emotion, positive emotion, negative emotion.
तो अगर एक न्यूट्रल बंदा के अंदर पॉजिटिव इमोशन आ जाए तो वो बिहेव अलग तरीके से करेगा, नेगेटिव इमोशन आ गया तो अलग तरीके से बिहेव करेगा. इन अ सिमिलर वे राइट, एक बॉडी न्यूट्रल है मतलब उसके अंदर प्लस और माइनस इक्वल है, और अब हम उसमें से प्लस और माइनस जो इक्वल है उसमें से किसी एक को बढ़ा दें, आइदर प्लस को बढ़ा दें या माइनस को बढ़ा दें, तब उस केस में वो बॉडी भाई न्यूट्रल नहीं रहेगी, वो भी क्या कहलाएगी, चार्ज हो गई. अगर प्लस बड़ा हो गया तो हम कहेंगे पॉजिटिव हो गया, माइनस बड़ा हुआ तो कह देंगे नेगेटिव हो गया. सो दैट्स व्हाट द पॉइंट इज, चार्ज एंड चार्ज होना, चार्ज एंड चार्ज होना. भाई ये चार्ज और चार्ज वर्ड का थोड़ा एक और बात, एक एग्जांपल देना चाहूंगा. लेट सपोज यू फाइंड अ पर्सन हु इज हैविंग नो मनी एंड नाउ यू फाइंड अ पर्सन हु इज हैविंग लॉट ऑफ मनी. सो व्हाट इज द डिफरेंस इन देयर बिहेवियर, द बिहेवियर में जो डिफरेंस है जस्ट बिकॉज ऑफ पैसा. So the difference, if money is lying somewhere, that money has no property, you know. Agar paisa kahin pada hua hai, if it is not being acquired by somebody, money has no property. But that if money is acquired by somebody, then he becomes money wala, paise wala, and he has a different property. So that's what the point is, you know. So charge and charge ka matlab ki charge hai, lekin wo charge property kab dikha payega? When it is being acquired by somebody, or when it is being acquired by somebody, it has become charged. Yes, sir. So, I mean, this emotion, if excitement ka or depression ka emotion hi kisi bande ke andar hai, tabhi to wo keh jayega na ki ye banda excited hai ya depressed hai. To charge aur charge ka matlab in general hota kya hai? Bhai, koi particular cheez hai, like yahan pe emotion hai, plus or minus, matlab koi emotion bahut badh gaya. बायोलॉजी के स्टूडेंट को ज्यादा बेहतर तरीके से मालूम होगा, एड्रेनल बाहर आ गया या पता नहीं इसमें क्या हो गया, दे मस्ट बी नोइंग बेटर वे टू सेइंग. बट हियर इन टोटलिटी इफ यू लुक एट द मीनिंग इज दैट, अगर किसी चीज की कमी हो गई या कभी किसी चीज की एक्सेसनेस हो गई तो दैट इज कॉल्ड कि भैया वो सिचुएशन चार्ज हो गया, यानी कि नॉर्मल से हट गया. सो एम आई एबल टू एक्सप्लेन यू गाइज? यस राइट. सो चार्ज एंड चार्ज का मतलब एक्सेसनेस और लैकनेस. तो जब हम इलेक्ट्रिकल सेंस में करेंगे, ये जनरल सेंस में है, मैंने यहाँ पे एक्सेसनेस और लैकनेस के साथ ये नहीं लिखा कि किस चीज का एक्सेसनेस और किस चीज की लैकनेस, मैंने ये जनरल वर्ड रखा है. सो व्हेन वी ट्राई टू से चार्ज एंड चार्ज इन इलेक्ट्रिकल सेंस, देन वी से ओके. जब इलेक्ट्रिकल सेंस की बारी आएगी तो हमें एक चीज बहुत कूट कूट के पढ़ा दिया गया कि बॉडी के अंदर, चाहे वो कंडक्टिंग हो या नॉन कंडक्टिंग बॉडी हो, उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन को बड़ी आसानी से बाहर निकाला जा सकता है या इलेक्ट्रॉन दिया जा सकता है, उसके पॉजिटिव चार्जेस को बाहर नहीं निकाला जा सकता. तो जब पॉजिटिव चार्जेस को बाहर नहीं निकाला जा सकता, इलेक्ट्रॉन को ही निकाला जा सकता है और इलेक्ट्रॉन को ही दिया जा सकता है, इसका मतलब किसी बॉडी को इलेक्ट्रिकली चार्ज करने के लिए उसमें हमें या तो इलेक्ट्रॉन बढ़ाना होगा या हमें उसमें इलेक्ट्रॉन घटाना होगा. एंड इलेक्ट्रॉन को घटाने से पॉजिटिव खुद बड़ा हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन को बढ़ाने से पॉजिटिव खुद कम हो जाएगा. सो इन बोथ द सिचुएशन बॉडी कैन बी चार्ज. इसका मतलब जब हम इलेक्ट्रिकल सेंस की बात करेंगे चार्ज और चार्ज का, तो हमारा डेफिनेशन खुद खुद तैयार हो गया. बॉडी विल सेट टू बी चार्ज और चार्ज इफ इट हैज एक्सेसनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन और लैकनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन. एम आई राइट नाउ? सो यू गॉट इट नाउ? वेल एक्सप्लेन्ड? यस सर. राइट. So now we'll go to another lecture and another sheet and let's see. Is that better? Yes, sir. I mean, this electric charge ka sheet aa gaya aapke samne? Haan, sir, aa gayi. Right, yes, okay. Right. So now you see, ab electric charge ko define kar rahe. Then our body is said to have electric charge if it has excessness or lackness of electrons. But ye excessness or lackness kaise compare kiya jayega? तो उसको कंपेयर करने के लिए मैंने लिखा इन कंपैरिजन ऑफ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इट वाज हैविंग इन इट्स न्यूट्रल स्टेट. तो उसके न्यूट्रल स्टेट में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, अगर उससे कहीं ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाए और उससे कहीं ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाए या उसे कम हो जाए, तो उस बॉडी को हम लोग कहेंगे कि वो चार्ज हो गया. सो नाउ आई हैव दिस इज वेरी क्लियर. नेगेटिव चार्ज इक्वल टू पॉजिटिव चार्ज, दैट इज न्यूट्रल बॉडी. अगर बॉडी पॉजिटिव है, इसका मतलब उसका एनी जो है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन से कम है. यस, यानी कि इससे हमने इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया. और अगर नेगेटिव है, इसका मतलब उसका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन से ज्यादा है. सो दैट्स हाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड. नाउ
इलेक्ट्रिक चार्ज तो समझ में आ गया कि भाई क्या चीज है। अब मैंने अभी तक आपको कुछ बहुत नया नहीं बताया, सिर्फ चीजों को रीऑर्गेनाइज किया, रीस्ट्रक्चर किया। बट नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डिस्कस इज रिटन समथिंग जो आपके स्कूलों में इन चीजों को बहुत अच्छे तरीके से साइड कर दिया जाता है। दे बिलीव दैट कि बच्चा इतना जानता होगा। नाउ लेट्स सी साक्षी रीड व्हाट इज दिस लाइन, क्या लिखा हुआ है? हाउ अ बॉडी कैन बी चार्ज्ड। मैंने बोला नाउ फर्स्ट, नाउ हाउ अ बॉडी कैन बी चार्ज्ड। जरा मेरे को पानी दे देना एक ग्लास में। नाउ हाउ अ बॉडी कैन बी चार्ज्ड, भाई ठीक है, we all know that कि इलेक्ट्रॉन को निकाल देंगे या इलेक्ट्रॉन को डाल देंगे। Now question is कि इलेक्ट्रॉन किसी बॉडी से कैसे निकाल लेंगे आप, या किसी बॉडी को इलेक्ट्रॉन दे कैसे देंगे? आप लोगों ने गौर किया इस पे कि how to give electron to a body and how to take electron from the body? We say that कि okay कम हो गया तो भैया चार्ज हो गया, ज्यादा हो गया तब भी चार्ज हो गया। So it's a very important thing to understand. And if you know this ki how a body has been charged, then you will feel that okay, this much topic is very clear to me. So to make you well aware about this ki how a body is charged, let's firstly classify a body in its types. Like to body ko hum log do type mein convert karte hain, do type majorly leke chalte hain, that is conducting and non-conducting. So when we are saying ki conducting body hai aur non-conducting body hai, then we are classifying कि okay जिसके through current pass हो सके that is conducting, और जिसके through current pass ना हो सके उसको non-conducting। ना तो question is एक के through current क्यों pass हो जाता है भाई, तो हम कहते हैं उसके पास free electron है, और non-conducting के पास उसके पास free electron नहीं है, that's our पहचान। तो ठीक है भाई, उस case में conducting और non-conducting body में conducting को कैसे charge किया जाएगा और non-conducting को कैसे charge किया जाएगा? Now I should tell you that non-conducting जो body है उसको भी further classify करने की जरूरत है, and that is, yes Preetha, read what are these two? Sir, dielectric and insulator. Insulator, very good. So now this word dielectric and insulator, Sakshi, could you tell me आप क्या sense कर पा रहे हो dielectric और insulator को? आपको लग रहा है कि दोनों अलग अलग हैं या same है? आपके दिमाग में क्या सेंस डेवलप हो रहा है डायलेक्ट्रिक और इंसुलेटर का? सर, इंसुलेटर इज द वन बाय व्हिच द करंट कैन नॉट पास, एंड डायलेक्ट्रिक यस। अब प्रीता, यू व्हाट यू सेंस इन द फर्स्ट, व्हाट यू सेंस प्राइमरली? सर, इंसुलेटर में कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है और डाई इलेक्ट्रिक है, तो डाई मींस टू और इलेक्ट्रिक मींस इलेक्ट्रॉन शायद। यू सी, नाउ आई विल गिव यू वन वेरी सिंपल एग्जांपल एंड यू विल अंडरस्टैंड वेरी नाइसली। मैं आई एम अ टीचर, एंड फ्रॉम अ टीचर पॉइंट ऑफ व्यू हाउ मेनी टाइप ऑफ स्टूडेंट्स आर देयर, बता सकते हो आप? सर, I'm a teacher, and let's suppose you become a teacher. और teacher के नजरिए से देखो तो student को कितने part में divide किया जा सकता है? दो। हाँ, दो। कौन-कौन से? एक जो पढ़ता है और एक जो नहीं पढ़ता है। नहीं पढ़ता, good. A good student और a bad student. लेकिन जो नहीं पढ़ता है उसको भी दो part में divide किया जा सकता है। बताओ कैसे? एक जिसको डांट करके, ठीक है, या teacher के presence में थोड़ा strict रह करके पढ़ाया जा सकता है, और दूसरा जिसको कोई नहीं पढ़ा सकता। वो कहते हैं ना, टीचर्स थक के कहते हैं तुमको ब्रह्मा भी नहीं पढ़ा सकते, समथिंग लाइक दैट। सो यू नो नॉन कंडक्टिंग एज अ टू क्लास, डायलेक्ट्रिक एंड इंसुलेटर। अब इस एग्जांपल को इसके साथ फिट करने पे एनालॉगसली बहुत साफ साफ समझ आ रहा है। ओके, वन विच इज मेड रेडी बाय द नेचर, ओके, इट इज मेड कंडक्टर लाइक मेटल्स। बट व्हेन वी टॉक अबाउट नॉन कंडक्टिंग, आई हैव समथिंग इन माई हैंड, कैन यू रिकॉग्नाइज एंड टेल मी व्हाट इज इट? Marker, very good, right. And this marker is a dielectric. ये dielectric है. मतलब अगर आप कहो सर, how should I believe it is a, तो आपने आप इसको लो और खूब रगड़ो, मेरे पास तो बाल कम है, और इसको खूब रगड़ने के बाद आप पेपर के हल्के टुकड़े के पास लेके आओ तो उसको ये उसको अट्रैक्ट कर लेगा कि नहीं कर लेगा? कर लेगा ना, yes or no? Yes, sir. अरे आप सब ने एक्सपेरिमेंट किया होगा, अपने पेन को ऐसे रगड़ के
और ऐसे करके किसी चीज को देखा होगा, अट्रैक्ट कर लिया होगा पेन पेपर के हल्के हल्के टुकड़े को, तो स्केल के साथ, स्केल के साथ भी किया आपने, गुड। ये भी है, ये भी कर सकता है। तो अब मुझे बताओ कि वो जो स्केल था या जो ये है, अगर हमारे को बाल में रगड़ने से इस पे चार्ज आया होगा तभी तो उस पेपर को अट्रैक्ट कर रहा होगा भाई, इलेक्ट्रिक चार्ज आया होगा। इसका मतलब कि ये क्या है, रगड़ने पे ये थोड़ा बहुत अच्छे स्टूडेंट की तरीके से बिहेव करने लगता है। इट इज अ डायलेक्ट्रिक, इसका नेचर ड्यूअल है। डायलेक्ट्रिक का मतलब जिसका इलेक्ट्रिक बिहेवियर ड्यूअल टाइप का है। सो अगर जैसे हमने एक अच्छा स्टूडेंट कहा और एक नहीं पढ़ने वाले में से एक स्टूडेंट की स्ट्रिक्ट रहेगा, यानी कि टीचर होएगा तो वो पढ़ेगा वरना नहीं पढ़ेगा, तो उसी तरीके से कि जब अगर एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में इसको लेके आया जाए तो भाई इसके ऊपर चार्ज एक्वायर हो जाएगा। जब इसके ऊपर चार्ज एक्वायर हो जाएगा तो हम कहेंगे कि ओके इट कैन बी ऑल्सो चार्ज, तो दिस इज डायलेक्ट्रिक। सो नाउ बॉडी हैज टू टाइप्स, कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग। नॉन कंडक्टिंग हैज टू टाइप्स, डायलेक्ट्रिक एंड इंसुलेटर। व्हेन वी से डायलेक्ट्रिक मतलब ओके ये ऐसा नॉन कंडक्टिंग है जिसको थोड़ा बहुत स्ट्रिक्टली हैंडल किया जाए, यानी कि उसके आजू बाजू एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया जाए तो भाई ये चार्ज इस पे आ सकता है, दैट इज डायलेक्ट्रिक। और ये चाहे कुछ भी कर लो भैया ये इंसुलेटर रहेगा, ये चार्ज नहीं होगा। लाइक आपने लकड़ी को देखा होगा, वुड, राइट, आपने देखा होगा जनरली हम लोग, यस। अब अगर लकड़ी का कोई टुकड़ा ले लो और आप बाल पे रगड़ लो और फिर पेपर को खींचने की कोशिश करो, कभी नहीं होगा, वो इंसुलेटर है, दैट कैन नॉट बी चार्ज्ड। सो नाउ वी बिकम अंडरस्टूड, आई मीन वी आर अवेयर दैट व्हाट इज इलेक्ट्रिक चार्ज एंड स्टैटिक चार्ज। यानी कि अब जरा सोचो, अगर मैं किसी बॉडी से 10 इलेक्ट्रॉन निकाल चुका हूँ, कितने इलेक्ट्रॉन निकाल चुका हूँ 10, तो उसके ऊपर 10 इलेक्ट्रॉन के अब्सेंस में 10 पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब उस बॉडी को मैं रेस्ट पे रखूँ या मोशन में रखूँ, उसके ऊपर जो 10 पॉजिटिव चार्ज है वो घटने बढ़ने वाला है नहीं, इसका मतलब कि उस बॉडी के ऊपर कैसा चार्ज है, स्टैटिक चार्ज। सो नाउ वी हैव कम टू अ स्टेज कि ओके अगर किसी बॉडी से सर्टेन अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सट्रैक्ट कर लिया जाए या सर्टेन अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया जाए और अब उसके बाद उसके इलेक्ट्रॉन के नंबर्स को और फर्दर घटाया बढ़ाया नहीं जाए, और चाहे वो बॉडी रेस्ट पे हो या मोशन पे हो, इसका मतलब दैट बॉडी विल रिमेन स्टैटिक चार्ज, और उसको उसकी जो प्रॉपर्टीज होगी वो सब के सब इलेक्ट्रोस्टैटिक में पड़ जाएगा। इसका मतलब कि जो मैंने एग्जांपल दिया था जिसमें एक बॉडी ए है, बॉडी बी है और इंसुलेटिंग रॉड है और वैसे घूम रहा है, ओके फाइन, लेट इट बी इन मोशन, नो, बट दिस होल फेनोमेनन इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बिकॉज दिस टू आर हैविंग सेम अमाउंट ऑफ चार्ज। बट अनदर केस में जब चार्ज एक से दूसरे में जा रहा है, यानी कि चार्ज की वैल्यू चेंज हो रही है, जब भी बेटा चार्ज की वैल्यू चेंज हो रही है इसका मतलब चार्ज इज इन फ्लो। क्या बोला मैंने, चार्ज इज इनफ्लो, मतलब चार्ज इज नॉट एट रेस्ट। तो जब चार्ज इनफ्लो होगा तो उसको हम लोग करंट कहते हैं, और जब चार्ज इज नॉट इनफ्लो, चार्ज इज एट, मतलब जो वैल्यू है वो है, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स होगा। तो चार्ज जब फ्लो में होगा तो वो बनेगा इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, और जब चार्ज रेस्ट पे होगा तो बनेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। क्लियर हो गया? यस। सो नाउ हियर आई वुड लाइक टू टेक यू टू द दिस पोर्शन, राइट? ठीक है, तो अब कंडक्टिंग बॉडी को की चार्जिंग कैसे होगी हम उसको पढ़ते हैं। जब कंडक्टिंग बॉडी की चार्जिंग की हम बात करेंगे तो कंडक्टिंग बॉडी की चार्जिंग को हम लोग तीन मेथड से करते हैं, वन बाय हीटिंग, अनदर बाय फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन, एंड थर्ड इज पढ़ो इंडक्शन कंडक्शन। कंडक्शन, आपने नोटिस किया कि मैंने सिर्फ इंडक्शन नहीं लिखा, सिर्फ कंडक्शन नहीं लिखा, मैंने बोला इंडक्शन कंडक्शन। मैं डैश भी लिख सकता था और इंडक्शन एंड कंडक्शन भी लिख सकता था, राइट? सो मींस आप सिर्फ इंडक्शन और सिर्फ कंडक्शन से किसी को चार्ज नहीं कर सकते, यानी कि ये दो प्रॉपर्टी इंडक्शन एंड कंडक्शन को, दोनों ऑपरेशन को आपको वन बाय वन करोगे, आप सुन रहे हो मेरी बात, दोनों को वन बाय वन करोगे तब जा करके वो होएगा। सो नाउ वील टॉक मोर इन डिटेल जब इसकी बारी आएगी, तो लेट्स अंडरस्टैंड बाय हीटिंग एंड फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन में क्या बात होती है, कैसे, यू सी वी आर स्टडिंग कंडक्टिंग बॉडीज को, यानी कि मेटल्स को कैसे चार्ज किया जाता है, हम उसकी पढ़ाई करने जा रहे हैं। सो लेट्स गो टू फॉर द नेक्स्ट शीट नाउ। सो वी हैव नेक्स्ट शीट ऑन स्क्रीन, यस सर, राइट, ओके। सो सी आप लोग अपने स्क्रीन पे खुद बड़ा छोटा भी कर सकते हो, आपको दिख रहा होगा ये पोर्शन,
Sakshi, read, what is this written? Thermions. What is it? Thermions. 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 Right. जब हम मेटल को स्ट्रॉन्गली हीटअप करते हैं, वेरी स्ट्रॉन्गली हीटअप, मतलब बहुत ज्यादा तक गर्म कर देंगे, तो हम लोग कहते हैं कि उन मेटल से ना थर्मियोन्स बाहर आते हैं, यानी हीट की वजह से थर्मियोन, मतलब ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हम किसी ऐसी चीज की बात करें, थर्म का मतलब हीट और आयन का मतलब चार्ज, यानी गर्म करने से जो आयन्स बाहर निकलते हैं, जो चार्ज बाहर निकलते हैं, उनको थर्मियोन्स कहते हैं। तो अगर ये माना जाता था कि मेटल को जब हम लोग स्ट्रॉन्गली हीटअप करते हैं तो उससे थर्मियोन्स बाहर आते हैं, और वो थर्मियोन्स निगेटिवली चार्ज होते होंगे उनके बाहर जाने से, तो चूंकि आपने इसके अंदर से गर्म करने से इलेक्ट्रॉन बाहर कर दिया, राइट? यू नो वी आवर बॉडी इज लाइक व्हेन आवर बॉडी इज पुट इनटू अ सिचुएशन वेयर द टेम्परेचर इज हायर वी स्टार्ट स्वेटिंग। तो भैया हमें पता है ना कि हमारे बॉडी से वाटर कैसे बाहर निकलता है, पसीना कैसे बाहर निकलता है। सो बट यू सी दिस इज ऑल बिकॉज वी हैव स्मॉल स्मॉल होल्स ऑन ऑरिफिसेस ऑन आवर स्किन, वहां से वो बाहर निकलता है। बट ऐसा थोड़ी है कि आप उसी से पानी अंदर भी डाल सकते हो, इट्स नॉट लाइक दैट। एवरी मेटल हैज अ स्मॉल ऑरिफिसेस, जब हम मेटल को स्ट्रॉन्ग हीटअप करते हैं तो इलेक्ट्रॉन उससे बाहर निकल जाते हैं, बट यू कैन नॉट सी दैट होल कि कहां से वो मेटल से वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला। तो किसी मेटल को जब हम स्ट्रॉन्गली हीटअप करते हैं तो वी सी दैट कि हीटिंग के वजह से उसके अंदर से जो फ्रीली मूविंग है, जो निकल सकते हैं, वो भैया थर्मियोन्स है, वो बाहर निकल गए, और उस केस में मेटल क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज हो गया। यू सी व्हाई नॉट प्रोटॉन्स आर कमिंग, देन वी मस्ट अंडरस्टैंड कि हमें मेटल्स, वी नो केमिस्ट्री में हमने लैटिस पढ़ा होगा कि भाई एक बॉडी है, फिर यहाँ पे लैटिस, यू अंडरस्टैंड द लैटिस, नो? ऑल राइट। सो तो उस केस में अगर लैटिस की बात करें तो वी नो दैट कि वो पॉजिटिव आयंस होते हैं, जैसे आपने सोडियम का लैटिस देखा होगा, सोडियम की बॉन्डिंग देखी होगी और एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन उससे बाहर निकल जाता है, और फिर वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने से सोडियम पॉजिटिव चार्ज हो जाता है। नाउ व्हाट आई मीन टू से इज कि अगर किसी मेटल से आपने इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया गर्म करने की वजह से, तो मेटल पॉजिटिव चार्ज हो गया। और दूसरा तरीका क्या, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। यू सी देयर इज अ मेटल, और उस मेटल के ऊपर ये एरो अंदर की तरफ आ रहा है, और अंदर की तरफ आते हुए एरो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ एक वर्ड लिखा हुआ सुटेबल और दूसरा वर्ड लिखा हुआ रेडिएशन। यानी कि अगर मेटल के ऊपर सुटेबल रेडिएशन डाली जाए, यानी कि उस रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से, पढ़ा होगा आपने ये वर्ड एटॉमिक स्ट्रक्चर में और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट केमिस्ट्री में, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से थोड़ी ज्यादा फ्रीक्वेंसी हो या उसके बराबर हो, तो उस मेटल पे जो फोटोन्स पड़ रहे होंगे, रेडिएशन का मतलब उनके साथ फोटोन्स है, वो फोटॉन्स जब मेटल के ऊपर पड़ेंगे तो उनके पास कितनी एनर्जी होती है कि वो इलेक्ट्रॉन को दे देते हैं और इलेक्ट्रॉन वहां से बाहर निकल जाता है। सो दिस इज हाउ वी टेक आउट इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द मेटल। तो जब मेटल से इलेक्ट्रॉन बाहर चला जाएगा, देखो ये एरो बाहर की तरफ दिखाया गया, इलेक्ट्रॉन लिखा हुआ, तो फिर मेटल क्या बन जाएगा, पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा। यानी कि बाय दिस मेथड और दिस मेथड व्हाट वी कैन डू, वी कैन मेक मेटल पॉजिटिवली चार्ज। बट क्या इन दोनों में से किसी भी मेथड से मेटल को नेगेटिवली चार्ज किया जा सकता है? आंसर इज नो। You can't make them negatively charged by heating, and you cannot make them negatively charged by photoelectric effect. तो अब एक metal को negatively charge करने के लिए क्या करेंगे? So see what note I have written. Above two method make metal positively charged only. Metal उसे negatively charged नहीं होगा. And now here it is saying that how to make metal negatively charged? Metal को negatively charged कैसे किया जाए? तो metal को negatively charged करने के लिए हम लोग अब एक मेथड को फॉलो करेंगे, एंड दैट इज इंडक्शन एंड कंडक्शन। सो इंडक्शन कंडक्शन मेथड को हम लोग फॉलो करेंगे। यू आर गेटिंग माय पॉइंट? सो अब ये इंडक्शन कंडक्शन मेथड क्या चीज है? सो आई वुड रिक्वेस्ट साक्षी टू रीड दिस लाइन, इंडक्शन पढ़ो। इंडक्शन, when a neutral, normal, balanced body is brought in the field of some charged, excited, और ये imbalanced है बेटा, L छूट गया इसमें, हाँ, imbalanced body, हाँ. then there is
there is a organization of reorganization of charge carrier bearer in such a way that positive and negative are separated within first body, but body remains uncharged. अब मैं आपसे प्रीता एंड साक्षी दोनों को बोलूंगा कि आप इसको ना खूब अच्छे से पहले एक बार दो बार पढ़ो, आप पढ़ो खुद के लिए एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट इट. पढ़ लिया आप लोगों ने? यस सर. ओके, सो लेट्स प्रीता, आप थोड़ा समझा सकते हो मेरे को कि क्या ये कह रहा है? सर मेरे को पहले की जो पांच लाइन है वो तो बहुत अच्छे से समझ आई. जो लास्ट वाली लाइन है दैट पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज आर सेपरेटेड विद इन द फर्स्ट बॉडी, इस वाली लाइन में डाउट है कि फर्स्ट बॉडी में वो कैसे सेपरेट हो गया. ओके, ऑलराइट, ये आपको डाउट हो रहा है. Sakshi, have you understood something out of it? Yes, sir. आप समझा पाओगे मेरे को? Sir, reorganization meaning का क्या मतलब है? Okay. Now, मैं आपको इसको समझाने के लिए, जैसे मैंने अभी एक स्टूडेंट का एग्जाम्पल दिया था डायलेक्ट्रिक और उसको समझाने के लिए, तो यू नो आई एम नोन फॉर गिविंग वेरी कॉमन एग्जाम्पल्स विच gets related with the topic and your imagination goes on. आपको समझ में आता है कि बात क्या है. तो मैं एक example दे रहा हूँ, आप लोग जरा गौर से समझिएगा इस बात को. Suppose कर लो 10 मम्मी और 10 पापा, मतलब 10 couples. They have gone to some place where they are supposed to have a party. और वो पार्टी जिस घर में हो रहा है उसके जो छत और ग्राउंड को छोड़ करके जो बाउंड्री वॉल्स हैं, मतलब जो राउंड अबाउट वॉल्स हैं, वो सब विंडो हैं, मतलब ग्लास से बने हुए हैं, मतलब दे कैन सी आउटसाइड. एंड सपोज कर वो 10 के 10 कपल उस कमरे के अंदर, एवरी हस्बैंड वाइफ इज कपल्ड एंड दे आर हैविंग देयर डांस गोइंग ऑन. So every husband is having high wife, every husband has his own wife. सब लोग अपने हिसाब से couple dance कर रहे हैं. अगर मैं यहाँ पे husband को positive मानूं और wife को negative मानूं, तो उन दोनों entity को, यानी कि husband और wife दोनों को एक साथ अगर एक entity मानूं, तो they are neutral और they are positive charge और they are negatively charge. सवाल है मेरा. Neutral? Yes sir. Yes sir. Neutral. Okay. Now there are, you can say there are 10 neutral body which are dancing. राइट, हम ऐसे कह सकते हैं कि 10 न्यूट्रल कपल्स हैं, दे आर डांसिंग. सपोज कर लो, मैंने ये जो ग्लास विंडो की बात कही, सपोज कर लो उस ग्लास विंडो के दूसरे साइड, यानी कि जो वो बिल्डिंग है उसके एक साइड पे एक रोड है और उसी साइड पे एक, या दूसरे साइड पे एक दूसरा रोड है, मतलब दिस इज अ बिल्डिंग और इधर से भी एक रोड जा रहा है, इधर से भी एक रोड जा रहा है. अब सपोज कर लो दिस कपल्स आर डांसिंग एंड दे ऑल हैव बिकम, मतलब वैसे एक एक पापा यानी कि एक हस्बैंड पॉजिटिव है और एक वाइफ नेगेटिव है एंड दे आर इन कॉम्बिनेशन, सो दे आर न्यूट्रल एंड ऐसे 10 कपल बने हुए. नाउ सपोज कर लो इस साइड से, इस वाले रोड पे कोई ऐसा बंदा जा रहा है जो कहता है हीरे ले लो, मोती ले लो, गहने ले लो, ऐसे एक एक ऑर्नामेंट सेलर जा रहा है. नाउ माय क्वेश्चन इज, कपल्स विल स्टिल रिमेन कपल और दे विल बी आइसोलेटेड? आइसोलेटेड. They will be isolated, no? Yes? Yes. Obviously. And who will be going in what direction? The ladies will go to the ornament seller wala direction. Direction, right. And obviously, the men. Males will be stuck in that. Or, yani ki ek tarike se, agar male apni jagah pe bhi reh jaye, to female un sabse hat ke idhar ho gayi. To aapko diagram mein kya dikhai dega? Males ka ek place aur females ka ek place dikhai dega ki nahi dega? Dega na? Yes. तो एक तरीके से क्या हुआ, मेल और फीमेल का रीऑर्गेनाइजेशन हो गया या नहीं हो गया? हो गया ना. ओके, अच्छा, अब इस मेल और फीमेल का रीऑर्गेनाइजेशन हो गया,
लेकिन ये रीऑर्गेनाइजेशन किसने किया? ऑर्नामेंट सेलर. सेलर, हाँ, ऑर्नामेंट सेलर है, राइट. सो ऑर्नामेंट सेलर इज सम अदर चार्ज बॉडी, भाई उसके पास गहने हैं, बेचने वाला है, उसके पास एक कमाल की चीज है, वो चार्ज है और वो अपने चार्ज को देने का बोली लगा रहा है. और अभी आपने उस पूरे इमेजिनेशन, मैंने आपके दिमाग में एक फिल्म बना दी है कि हाँ, 10 कपल आपस में गुत्थम गुत्थी करके डांस कर रहे हैं और सडनली एक ऑर्नामेंट सेलर आया और वो ग्लास विंडो से दिखाई दे रहा था और दिस फीमेल्स हैव बीन आइसोलेटेड एंड गोन नियर टू द ग्लास, दिस मेल्स एंड फीमेल्स आर नाउ सेपरेटेड, रीऑर्गेनाइज्ड. ओके, ऑर्नामेंट सेलर चला गया जी, दिस लेडीज हैव कम एंड जॉइन देयर ओन हस्बैंड, नाउ अगेन दे आर कपल्ड, फिर से वो न्यूट्रल बॉडी बन गई. सपोज कर लो दूसरे डायरेक्शन से कोई लीकर सेलर जा रहा था, बोधगा ले लो, विस्की ले लो, समथिंग लाइक दैट, दारू ले लो, फलाना ले लो, समथिंग लाइक दैट. अब उस केस में इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट, राइट, हु विल बी सेपरेटेड फ्रॉम हुम? मैन विल गो टुवर्ड्स द लीकर सेलर. अगेन पॉजिटिव एंड नेगेटिव सेपरेटेड और नॉट? यस सर, राइट, सेपरेट हो गया जी. तो अब फिर पॉजिटिव, लेकिन कहां पे है वो पॉजिटिव और नेगेटिव, दोनों केस में, ऑर्नामेंट सेलर के केस में और लिकर सेलर के केस में? भैया सब कोई कहां है? विद इन द वॉल है, nobody has gone beyond the that room and something like that. वो अंदर ही है, बट उनके अंदर क्या हो गया? रीऑर्गेनाइज हो गया. ऑर्नामेंट सेलर के केस में लेडीज विल गो एंड अटैच विद द ग्लास बहुत करीब से, और दारू बेचने वाले के केस में मैन विल गो एंड चिपको विद द विंडो एंड ऑल दैट, बट दे विल रिमेन विद इन द रूम. तो सी, अब मैंने ये एग्जाम्पल दिया, मैंने एक विजुअल इम्पैक्ट तैयार किया, और अब रीड दिस लाइन, अब देखते हैं तुम्हें समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है. सर, लास्ट वर्ड अनचार्ज्ड है कि अनचेंज्ड है? अनचार्ज्ड है. अच्छा, ठीक है. अब आपको देखो कितना, मतलब मैंने एक विजुअल, टीचर का मतलब यही होता है, ये नहीं कि हर चीज लिख के समझाया जाए, मैंने अपने दिमाग से एक इमेजिनेशन बनाई और डाल दी आपके दिमाग में, आपको धड़ाधड़ सारी बात समझ में आएगी. जैसे आप पढ़ रहे होगे, ओके, व्हेन अ न्यूट्रल बॉडी मींस कपल नॉर्मल बैलेंस्ड बॉडी इज ब्रॉट इन द फील्ड ऑफ सम चार्ज और एक्साइटेड और इंबैलेंस, कौन? ऑर्नामेंट सेलर या दारू बेचने वाला. Then there is a reorganization of charge. मतलब कौन? Plus and minus का reorganization हो गया. वो charge carrier हैं, bearer हैं. In such a way that positive and negative separated within first body. Yes? But yes. body remain uncharged. क्यों? क्योंकि वो कमरे के अंदर है. एक body के अंदर है. तो अगर आप किसी metal को, या किसी, हाँ metal की बात करें फिलहाल, किसी metal को, एक मेटल बॉडी है, यू नो, उसके अंदर प्लस भी है और माइनस भी है, और उस मेटल को आपने किसी चार्ज बॉडी के सामने रख दिया, तो इस चार्ज बॉडी, ये चार्ज बॉडी है, यू आर एबल टू सी माय हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन जेस्चर? यस यस यस. तो दिस हैंड इज चार्ज बॉडी एंड दिस इज अ न्यूट्रल बॉडी एंड दिस इज अ मेटल. तो इस चार्ज की वजह से क्या होगा? इसके अंदर का प्लस माइनस जो होगा वो एक दूसरे से सेपरेट हो जाएगा. अगर ये प्लस है तो ये माइनस को अपनी तरफ खींच के लेके आएगा, ऑब्वियसली प्लस थोड़े साइड हो जाएंगे, और अगर ये माइनस है तो प्लस इसके अंदर का जो माइनस है उस माइनस को उधर धक्का देके भेज देगा, इसके प्लस को पास नहीं ला सकता क्योंकि प्लस अपनी जगह पे फिक्स रहेगा, वो प्रोटॉन्स हैं, वो लैटिस में फिक्स होंगे. तो ये अगर माइनस होगा तो इसके इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा? धक्का देके उधर भेजेगा. तो दोनों केस में, यानी कि जो प्लस और माइनस गुत्थम गुत्था थे, वो तो नहीं रह पाएगा ना, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ चार्ज हो जाएगा. यू आर गेटिंग इट नाउ? तो आप कहोगे, आपके पास सवाल होगा कि सर, एक मेटल को हम तो चार्ज करने चले थे ना, लेकिन आपने तो लास्ट में लिख दिया कि बॉडी रिमेन अनचार्ज्ड, तो ये चार्ज तो नहीं हुआ. दैट्स राइट, हमने अभी इसको चार्ज नहीं किया है, हमने इसके प्लस और माइनस को सिर्फ सेपरेट किया है. जब तक सेपरेट नहीं करेंगे तब तक उसके अंदर के इलेक्ट्रॉन्स को निकालेंगे कैसे? यू आर गेटिंग इट? तो पहले हमने वो जो, यानी कि जो वो कपल्स थे जो डांस कर रहे थे एक दूसरे के साथ, एक ऑर्नामेंट सेलर ने आया और ऑर्नामेंट सेलर ने क्या किया? उसने उनके प्लस को अपनी जगह पे छोड़ दिया और उनके माइनस को अपनी तरफ पुल कर लिया. राइट. सर, आई हैव अ क्वेश्चन हियर. यस प्लीज. सर, जैसे अगर हम इसको अखिल वाले एग्जांपल से रिलेट करें, हाँ, तो
उसमें जैसे अगर ड्राइंग था तो वो एक्साइटेड हो रहा था, तो उसमें हमने बोला था कि वो चार्ज हो रहा है, बट इसमें जब अगर कोई फीमेल या मेल, ओके फाइन, नाउ आई हैव अंडरस्टूड योर क्वेश्चन. प्लीज अंडरस्टैंड वन पॉइंट. अखिल के केस में हम लोग चार्ज एंड चार्ज इन जनरल की बात कर रहे थे, और यहाँ पे हम इलेक्ट्रिकल सेंस में बात कर रहे हैं. तो जब हम फिजिकल सेंस में बात करते हैं, किसके सेंस में? फिजिकल सेंस में. फिजिकल तो सेंस. फिजिकल सेंस में कुछ मैटर को बाहर निकालना पड़ेगा, कुछ मैटर को अंदर डालना पड़ेगा. लेकिन जब हम अखिल के केस में डिप्रेस्ड, एक्साइटेड और लाफिंग एंड क्राइंग एंड सक्सेसफुल और फेलियर की बात कर रहे हैं, तो वो उसमें हम लोग स्पिरिचुअल और साइकोलॉजिकल टर्म्स में बात कर रहे हैं या इमोशंस के टर्म्स में बात कर रहे हैं. इमोशन, साइकोलॉजी, दीज आर नॉट मैटर्स, राइट? दे आर द फीलिंग्स, राइट? तो वो उसको हम इमोशन, ऐसा नहीं होगा कि अगर अखिल इज एक्साइटेड मतलब उसे कुछ बाहर निकल गया होगा, और अखिल इज डिप्रेस मतलब उसके अंदर कुछ चला गया होगा. नो, दैट इज नथिंग हैज हैपेंड. सो उसकी वो इमोशन है, वो तो एक कोरिलेशन है कि देखो हमने उसको कैसे इमोशनली चार्ज कर दिया. तो मतलब क्या किया, अखिल के केस में भी अगर हमने उसको एक इमोशनली चार्ज कर दिया, मींस सपोज करो अखिल हैज बीन मेड एक्साइटेड टू मेक अ ड्रॉइंग, इसका मतलब ही हैज फॉरगेटन हिज इनएबिलिटी विच ही वॉज कैरिंग इन हिज माइंड. मैं ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, वो सब कुछ भूल गया. ड्रॉइंग सामने आई, बाकी सारी चीजें बैक ऑफ द माइंड चली गई, और फ्रंट में उसका स्किल सामने आ गया. सो दैट इज हाउ ही इज एक्साइटेड. वो गॉट माई पॉइंट. हमने उसमें से कुछ चीज बाहर नहीं निकालना है, समथिंग लाइक दैट. सो अखिल के केस में वी आर टॉकिंग अबाउट नॉन फिजिकल एग्जाम्पल्स के केस में बात हो रही है, और यहाँ फिजिकल एग्जाम्पल के केस में हमने रिलेट किया क्या, हमें इसे इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, हमें इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, हमें इस केस में इलेक्ट्रॉन देना है. आई होप यू गॉट माई पॉइंट. यस सर. ओके, सो मतलब एग्जाम्पल्स जो दिए जाते हैं सिर्फ विजुअलाइजेशन इम्पैक्ट बनाने के लिए, अदरवाइज उस एग्जाम्पल को डायरेक्टली इसके साथ अगर फिट किया जाए तो वो डायरेक्ट फिट नहीं होएगा, सिर्फ एक विजुअलाइजेशन पैदा हो जाए कि हाँ बात क्या हो रही है, समझ में आ रहा है. नाउ हियर इन दिस पॉइंट कि हमने इस एग्जाम्पल में, जो क्लब वाले एग्जाम्पल में दिया हमने, हमने बात समझ में आएगी कि प्लस माइनस इकट्ठे थे, न्यूट्रल थे. भाई ऑर्नामेंट सेलर ने या लिकर सेलर ने प्लस माइनस में से प्लस की स्थिति जहां थी वहां रखी. पहले केस में ऑर्नामेंट ने माइनस को खींच लिया, और लिकर वाले केस में माइनस जहां था वहां रख दिया, प्लस को खींच दिया. अब ये तो सवाल बन सकता है कि सर पॉजिटिव चार्ज तो मूव कर गया. तो नो नो, आई मीन दिस वॉज जस्ट टू क्रिएट अ विजुअल इम्पैक्ट विद यू. नाउ उस विजुअल इम्पैक्ट को क्रिएट करने के बाद हमें ये बात समझ में आ रही है कि हो क्या रहा होगा, कि अच्छा, मतलब देयर इज अ बॉडी, उसके अंदर प्लस माइनस एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था होंगे, फिर हम कोई चार्ज बॉडी लेके आएंगे, और ये चार्ज बॉडी अगर सपोज कर लो माइनस है, तो वो इसके अंदर के अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन है उन फ्री इलेक्ट्रॉन को पुश करके इधर भेज दिया, प्लस अपनी जगह पे खड़े रह गए, यानी कि प्लस माइनस ऐसे हो गया. और अगर ये प्लस है तो अब ये प्लस यहाँ खड़ा हो गया और इसका माइनस यहाँ आ गया, यानी कि माइनस ही हो गया, प्लस ऐसे हो गया. आई होप गॉट गॉट दिस पॉइंट, राइट? हाँ जी. ओके, सो दिस इज अबाउट इंडक्शन. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट, देखो चार्ज तब होएगा बॉडी जब हम इंडक्शन करने के बाद कंडक्शन करेंगे. लाइक टू हैपन अ फेनोमेनन वी हैव टू डू द प्रिपरेशन एंड देन वी हैव टू डू द एक्ट. लाइक अगर मैंने आपको कहा कि भाई आज आपकी क्लास है, तो पहले आपको इन्फॉर्म किया, यू गॉट मेंटली रेडी एंड देन यू कम एंड सिट फॉर द स्टडी. सो प्रिपरेशन एंड डूइंग इज टू इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ कंप्लीटिंग वन एक्शन. सो ये हम किसी बॉडी को चार्ज करने के लिए पहले उसको इंड्यूस करते हैं, दैट इज द प्रिपरेशन. बिना इंड्यूस किए आप कंडक्ट नहीं कर सकते, और कंडक्ट नहीं करेंगे तो चार्ज नहीं होगा. तो हमने इंडक्शन इज द प्राइमरी रिक्विजिट टू कंप्लीट कंडक्शन. अब कंडक्शन क्या चीज है, अब मैं कंडक्शन को समझाने के लिए फिर एक एग्जांपल कोट कर रहा हूं ताकि आप समझ सकें. अच्छा, अभी इस मीटिंग में, ऑनलाइन मीटिंग में पढ़ा कौन रहा है और पढ़ कौन रहा है, सवाल है मेरा. आप पढ़ा रहे हो? हाँ जी, यस मैं पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हो? ओके, मैं क्या पढ़ा रहा हूँ? फिजिक्स. तो आप फिजिक्स मेरे से क्यों पढ़ रहे हो? तो आपको ये पता है कि ओके, सर के पास ना फिजिक्स की इंफॉर्मेशन मेरे से बेहतर है, मतलब आप दोनों के पास जितनी फिजिक्स की नॉलेज है उससे कहीं ज्यादा नॉलेज मेरे पास होएगा, तभी तो हम पढ़ा पा रहे होंगे ना आपको. दैट्स अ फैक्ट, राइट? अच्छा, हम और आप कनेक्टेड हैं अभी या नहीं? कनेक्टेड हैं. तो हमें कनेक्ट करने के लिए क्या है? एक मीडियम है, चाहे वो जूम ऐप हो या कंप्यूटर हो या लैपटॉप हो या माइक हो, वॉट एवर, देर इज सम कनेक्टिंग मीडियम. नाउ सी, आई माई सेल्फ इज अ साइट. साइट मतलब जगह. मैं अपने आप में एक सेंटर हूँ, इंफॉर्मेशन सेंटर हूँ, जहाँ पे इंफॉर्मेशन ज्यादा है.
आप भी अपने आप में एक इंफॉर्मेशन सेंटर है, वहां भी इंफॉर्मेशन ज्यादा है, हो सकता है यू हैव अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट को करिकुलर एक्टिविटीज, डांसिंग, पेंटिंग, सिंगिंग का बहुत ज्यादा आपके पास नॉलेज हो, मेरे पास है नहीं, वो मुझे आपसे सीखना पड़ सकता है. नाउ इन केस ऑफ फिजिक्स आई हैव मोर नॉलेज, इन केस ऑफ बायोलॉजी प्रीता यू विल हैव मोर नॉलेज, आई विल हैव टू लर्न फ्रॉम यू. सो नाउ देयर आर टू साइड्स इन टर्म्स ऑफ फिजिक्स, वन साइड इज मी, अनदर साइड इज साक्षी, और इन अदर एग्जाम्पल वन साइड इज मी एंड अनदर एग्जाम्पल अनदर साइड इज प्रीता. सो देयर आर टू साइड्स एंड उन दोनों साइड में से किसी एक साइड के पास किसी एक चीज की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और दूसरी जगह पे कॉन्सेंट्रेशन क्या है, कम. और फिर उनके बीच में कोई कनेक्टिंग मीडियम होना चाहिए. तो जब एक साइड पे कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, दूसरे साइड पे कॉन्सेंट्रेशन कम है और उनके बीच में कोई कनेक्टिंग मीडियम है, तो जो जो हायर कॉन्सेंट्रेशन का साइट है, क्यों, क्योंकि वहां पे कोई एंटिटी हायर कॉन्सेंट्रेशन है, तो हायर कॉन्सेंट्रेशन वाले साइड से वो एंटिटी ट्रांसफर होकर चली जाएगी लोअर साइड वाली जगह. This is called conduction. So see what is written here. Conduction का मतलब साक्षी read this line. मैं थोड़ा sip करता हूँ water. Yeah. Conduction when two sides are in contact and having difference in of some entity. Then difference in concentration. Difference in concentration. Concentration of some of entity. Some entity. Yes. Then the bearer carrier travel from higher concentration to lower concentration. This phenomenon is known as conduction. Conduction. Understood. तो जो मैंने example दिया बिल्कुल वही बात हो रही है ना यहाँ पे. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Right. So मतलब अगर higher concentration के side को lower concentration के side से connect करने का कोई रास्ता नहीं है, तो वो transfer भी नहीं होगा. That will not transfer. आपने देखा होगा कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, आपने 10th क्लास में पढ़ा होगा, तो एक वायर के एक एंड को प्लस से दूसरे एंड को माइनस से जोड़ते हैं. आपने कंडक्शन ऑफ हीट 11th क्लास में पढ़ा, तो एक हायर टेम्परेचर एंड और एक लोअर टेम्परेचर एंड बनाया और बीच में एक कंडक्टिंग मटेरियल रखा, तब कंडक्शन होगा. तो कंडक्शन होने के लिए ये कंडक्शन का और इंडक्शन का डेफिनेशन जो मैंने बनाया, दिस इज ड्राफ्टेड बाई मी, क्राफ्टेड बाई मी, दिस इज माई वे ऑफ थिंकिंग वॉट इज इंडक्शन एंड कंडक्शन. सो आई से दैट क्या गौर करना है, दो साइड होना चाहिए और दोनों साइड पे क्या डिफरेंस होना चाहिए, कॉन्सेंट्रेशन का, और वो कॉन्सेंट्रेशन का डिफरेंस किस टर्म में, किसी एंटिटी के फॉर्म में, किसी चीज का तो कम और किसी की चीज की तो ज्यादा होना चाहिए ना, तो वो एंटिटी जिसकी कमी है उस एंटिटी जहां ज्यादा है, और फिर कनेक्टिंग मीडियम है तो वो एंटिटी हायर टू लोअर चला जाएगा. हमने एक तरीके से इंडक्शन और कंडक्शन को समझ लिया है, लेकिन अभी भी हमारे दिमाग में ये बात क्लियर नहीं है कि आखिर किसी मेटल को नेगेटिवली चार्ज करने के लिए ये इंडक्शन कंडक्शन काम कैसे करेगा. So, to make you actually aware about it, I'm taking you to a different sheet. Pritha, padho kya likha hua hai upar heading mein. Induction, conduction, pictorial representations. Right. Okay. तो अब मैं आपको समझाने जा रहा हूँ. ये sheet हमारे lecture का, आज के lecture में सबसे important है. Right. इसको हमें समझना बहुत अच्छी तरीके से. अच्छा, ये सब information आपके school में discuss किया गया क्या? सर अभी तो एक ही क्लास हुई है फिजिक्स की, कल दूसरी है. अच्छा, ऑलराइट. साक्षी सेम देयर? यस. ओके, ऑलराइट. चलो अगर होगी भी तो दे विल नॉट डिस्कस दिस ऑल. सीधा-सीधा वो आपको चार्ज एंड चार्ज एड्रेस और फिर कूलम्स लॉ पे लेके आएंगे और ज्यादा-ज्यादा बीच में क्वांटाइजेशन बताएंगे. लेट्स सी व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस. मैंने यहाँ पे एक बॉडी ए है, बॉडी ए के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है. ये सर कहाँ से आया? तो मेटल है सर. फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट करके या थर्मियोनिक इमोशन कर देंगे, वो मेटल पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा और उसको किसी स्टिक के ऊपर इंसुलेटिंग रॉड होना चाहिए. अगर कंडक्टिंग रखेंगे तो चार्ज इसका उठ करके चला जाएगा ग्राउंड में. तो हमने एक इंसुलेटिंग स्टैंड तैयार किया और उस इंसुलेटिंग स्टैंड को फिक्स कर दिया. आप लोगों को इतनी बात समझ में आ रही? यस सर. राइट. सो दिस इज बॉडी ए. बॉडी ए मेटल है, इसको हमने चार्ज कर रखा, पॉजिटिव चार्ज कर रखा, ये फिक्स है. और इससे कुछ दूरी पे, मतलब फार फार जब भी लिखा जा रहा मतलब दूर है, बहुत दूर है, वहां पे एक मेटल बी रखा गया है और उसको भी स्टैंड पे रख दिया गया और उस मेटल के ऊपर पहले से कोई चार्ज नहीं है, दैट इज न्यूट्रल. एंड चाहे दूरी कितनी भी क्यों ना हो, इस पॉजिटिव चार्ज का कुछ ना कुछ इम्पैक्ट होगा. ये लाइन याद रखना मैंने क्या बोला है.
क्या बोला मैंने, रिपीट करो क्या बोला मैंने, कि बॉडीज जितना भी दूर हो चार्ज का इफेक्ट रहेगा दूसरे रहेगा रहेगा इसकी इनके बीच की दूरी चाहे जितनी भी हो इस चार्ज का इफेक्ट जरूर रहेगा, लेकिन मैंने उस इफेक्ट को नलीफाई करना है तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, एक इंसुलेटर रख दिया ढीट बिल्कुल, किसी भी हाल में चार्ज नहीं होने वाला। फिर इसको रख देने से अब इसका इम्पैक्ट यहाँ नहीं मिलेगा, यू अंडरस्टूड दैट, इतनी बात समझ में आ गई ना? यस राइट। नाउ अगले स्टेप में, ये छह स्टेप्स में मैंने इसको चार्ज करना है, तो अब मैंने इस अगले यहां से इंसुलेटर को हटा रहा हूं, हटा दिया इंसुलेटर को, तो सर इंसुलेटर फिर भी उनके बीच का डिस्टेंस पार होना चाहिए, लेकिन मैंने यहां दो काम किया है। इफ यू कंपेयर दिस डायग्राम विद दिस डायग्राम, व्हाट, मैंने इंसुलेटर को रिमूव किया है और इनके बीच का जो डिस्टेंस दूर था थोड़ा उसको कम कर दिया, लेस डिस्टेंस कर दिया। ऐसा क्यों? फार रखेंगे तो हो सकता है कि यार इसका इम्पैक्ट होगा बहुत कम होगा, तो इस पे चार्ज सपोज कर लो एक माइनस चार्ज आया और यहाँ पे एक प्लस चार्ज आया। अब ये समझ में आ रहा ना, माइनस यहाँ आना और प्लस आने का मतलब क्या हुआ? ये वही एग्जाम्पल है, सपोज कर लो ये दारू बेचने वाला है, नहीं ये ऑर्नामेंट सेलर है, और उस ऑर्नामेंट सेलर ने इसके अंदर के कपल को तोड़ करके एक लेडी को यहाँ पे लाके खड़ा कर दिया। इफ ऑर्नामेंट सेलर इज वेरी फार अवे फ्रॉम दिस क्लब, तो पता चला कोई एक ही लेडी के काम में बात गई, एक ही लेडी आएगी, तो इनके बीच का डिस्टेंस को थोड़ा क्या कर दिया, कम कर दिया, और ताकि यहाँ पे ज्यादा लोगों पे इम्पैक्ट हो सके। तो यहाँ पे इसका इम्पैक्ट अगर इंसुलेटर हटा देते तो होता, लेकिन कम होता। यहाँ पे इंसुलेटर हटा दिया है, इसका इम्पैक्ट यहाँ पे ज्यादा होगा। और जब हम इसके पास इस चीज को पास लेके आते हैं, अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, व्हाट हैपेंड, ऐसा करने से क्या फायदा हुआ, मैंने आंसर भी लिखा हुआ है। पहली बार जो कुछ भी हुआ उसके पीछे एक वजह है, क्या, बी इज इन द फील्ड ऑफ ए, राइट, आप समझ पा रहे हैं? यस सर। बी इज इन द फील्ड ऑफ ए, और अब बी फील्ड ए के फील्ड में है, तो अब नतीजा क्या होगा, इंडक्शन होगा, और इंडक्शन होने पे क्या होगा, इस प्लस की वजह से इसके अंदर का माइनस इधर और प्लस इधर, क्योंकि इस प्लस ने इसके माइनस को अट्रैक्ट कर लिया। याद करो अभी मैंने कपल वाले एग्जांपल में मैंने बताया था कि भाई वो फीमेल एक साइड चली गई ग्लास के साथ कांटेक्ट में आ गई, दारू वाले के केस में वो मेल चले गए किधर, दूसरे साइड जाके कांटेक्ट में आके खड़े हो गए, लेकिन वो थे बाउंड्री के अंदर ही। मैंने यहाँ पे इसको बाहर दिखाया है, तो ये गलती है, यस इट इज अ मिस्टेक, बट दिस इज नॉट टेकन एज अ मिस्टेक, यू हर्ड इट, इसको बाहर दिखाना गलत है, बट सभी लोग ये गलती करते हैं। क्यों? क्यों कहते कि वो इतना ट्रांसपेरेंट है, यानी कि उस जगह पे आके, यानी कि कोई चीज यहाँ पे आके बिल्कुल ऐसे छुपा हुआ है एज इफ वो यहाँ आ गया, तो मतलब ये गलती सभी लोग करते हैं, सब लोग बाहर दिखा देते हैं। फिर भी मैंने ये बात तुमसे शेयर क्यों की, जब सब दिखा देते हैं तो मैंने ये क्यों बोला कि इट इज अ मिस्टेक। ध्यान रखना चाहिए, बहुत जगह पे ऐसी स्थिति आती है जहां पे सिर्फ यही पूछा जाता है कि शुड इट बी इनसाइड और शुड इट बी आउटसाइड, तो आपको पता होना चाहिए कि ये अंदर अंदर है, ये बाहर बाहर नहीं। यू गॉट इट नाउ, सीधा सीधा यही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये माइनस ठीक इसके अंदर रहेगा और ये प्लस इसके अंदर रहेगा, बट हम अभी यहाँ पे इतना सा, इतनी छोटी सी गलती या ये क्राइम हम कर सकते हैं, तो इस माइनस को बाहर और इस प्लस को बाहर दिखा सकते हैं। बट मैंने बार बार बताया ये गलती है, इस बात को भूलना नहीं चाहिए, ये अलग बात है कि ये एक्सक्यूजेबल मिस्टेक है। सो नाउ हमने यहाँ पे ये देखा कि भाई ये बॉडी बी इसके इलेक्ट्रिक फील्ड के इंपैक्ट में आई और इसके अंदर इंडक्शन हो गया, तो इंडक्शन में आपने क्या पढ़ा था, रीऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, किसका, चार्ज कैरियर का। तो भाई चार्ज कैरियर क्या था, इसमें इलेक्ट्रॉन थे, पॉजिटिव तो अपनी जगह पे फिट थे, तो इसके इलेक्ट्रॉन सीधे चले गए, यानी कि पॉजिटिव का सेंटर इधर मान लिया जाएगा, इलेक्ट्रॉन इधर चले गए। ये आपको समझ में आ रही है ना बात? यस सर। यस सर। राइट, ओके। अब क्या किया मैंने, थोड़ा इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो थोड़ा कम कर दिया। तो भाई देखो इस डायग्राम में और इस डायग्राम में मैंने यहाँ लिखा ना मोर लेस डिस्टेंस, यस यस राइट। अब ये मोर लेस डिस्टेंस देखे तो आप बताओ इस बी में और इस बी में क्या फर्क है, यहाँ पे गौर से देख के बताओ। सर चार्जेस ज्यादा आ गए, ज्यादा आ गए, यस। तो अब यहाँ पे तीन के बजाय चार्ज आ गए और यहाँ पे भी चार आ गए, इसका मतलब ये हुआ कि इस प्लस की वजह से
अब चूंकि डिस्टेंस कम हो गया तो इसका इम्पैक्ट और भी ज्यादा हो गया, इम्पैक्ट और ज्यादा हो गया तो भैया फ्री चार्ज कैरियर जो थे वो सेपरेशन थोड़ा और ज्यादा हो गया, और ज्यादा हो गया तो यहाँ पे चार्ज और भी आ गया, और भी हो गया। तो ये सवाल और पूछा जा सकता है, सर इनके बीच के डिस्टेंस को और कम कर दे तो क्या और भी हो सकता है? हाँ जी और हो जाएगा, और कम करोगे तो और भी ज्यादा हो जाएगा। तो सर ये कब तक होता रहेगा? इसकी एक लिमिट है, और इसको पढ़ने के लिए कि वो कहाँ तक होएगा हम लोगों को काफी इंतजार करना पड़ेगा, जब तक हम कैपेसिटर के अंदर डायलेक्ट्रिक की चार्जिंग नहीं पढ़ेंगे अलग तरीके से। मतलब वहाँ एक टॉपिक पढ़ाया जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जब डायलेक्ट्रिक प्लेस किया जाता है तो क्या होता है, वहां पे जाके हम डिटेल पढ़ेंगे। तो अभी फिलहाल यहाँ पे इम्पैक्ट ज्यादा हुआ, यहाँ पे माइनस ज्यादा हो गया, प्लस यहाँ ज्यादा हो गया। इस डायग्राम से इस डायग्राम में ये डिफरेंस था, दैट आई हैव मेड यू अंडरस्टैंड। लेकिन मैंने साथ साथ एक काम और किया है, यू सी देयर इज अ ग्राउंड, ये भी ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है, बट ये ए और बी ग्राउंड पे ग्राउंड से कनेक्टेड है, और किसके साथ? एक नॉन कंडक्टिंग बॉडी इंसुलेटिंग स्टैंड के साथ फिक्स है। मैंने यहाँ पे ग्राउंड के साथ एक वायर लिया है और इस वायर का एक दूसरा कोना यहाँ खाली छोड़ रखा है, और यहाँ लिखा हुआ है ये कंडक्टिंग वायर है, आप देख पा रहे हैं? Yes. Right. मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, राइट right. तो ये साफ साफ दिख रहा है कि ये कंडक्टिंग वायर लिखा हुआ है, और आप मैंने एस आई टी कंडक्शन में वर्ड किया था टू डिफरेंट साइट, तो मैंने उसी साइट वर्ड को यूज करते हुए ये जो ग्राउंड है इसको ग्राउंड लिखा मैंने, और यहाँ देखो यहाँ क्या लिखा है, एनजी साइट, क्या लिखा है? एनजी साइट, और ये ग्राउंड को क्या बताया मैंने? न्यूट्रल। और ये न्यूट्रल क्यों बताया, अभी आता हूं मैं। तो इस एनजी का फुल फॉर्म क्या हुआ? न्यूट्रल ग्राउंड साइट, ठीक है जी। अब मैं इस पे आऊं, इस पे बताऊंगा ये क्यों एनी इज इक्वल टू एनपी लिखा हुआ बाद में। तो ये एनजी साइट है, न्यूट्रल ग्राउंड साइट, और इस कंडक्टिंग, इसका मतलब कंडक्टिंग वायर का एक एक किनारा तो एनजी साइट के साथ फिक्स है और दूसरा किनारा हवा में खाली पड़ा हुआ, राइट। और इस बॉडी बी के अंदर जो माइनस है और प्लस है, तो मैंने प्लस वाली जगह को उठा करके यहाँ पे क्या लिख दिया, बी पॉजिटिव साइड, क्या लिखा है? बी पॉजिटिव साइड, मतलब बी बॉडी के अंदर जहां पे पॉजिटिव चार्ज है मैंने उसका नाम रख दिया बी पॉजिटिव साइड। अब ये बी पॉजिटिव साइड और एनजी साइड में जो कंडक्टिंग वायर है उसका एक किनारा तो एनजी साइड पे है, लेकिन दूसरा किनारा बी पॉजिटिव साइड के साथ अभी जुड़ा नहीं है। अब अगले डायग्राम में मैंने क्या किया, कंडक्टिंग वायर का दूसरा किनारा बी पॉजिटिव साइड के साथ जोड़ दिया। तो जैसे मैंने ऐसे किया, इसमें हुआ क्या है, इफ यू लुक एट दिस व्हाट हैज हैपेंड, इस केस में आप देख रहे हो कि यहाँ जो प्लस था वो प्लस यहां से गायब हो गया। व्हाई इट हैपेंड, दैट इज व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड हियर। यहां लिखा हुआ पॉजिटिव डिसअपीयर्ड, प्लस भाग गया यहां से, व्हाई? सो नाउ आई विल मेक यू अंडरस्टैंड। हमने पढ़ा कि कंडक्शन होता क्या है, कंडक्शन इज अ फेनोमेनन ऑफ ट्रांसफरिंग सम एंटिटी फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन साइट टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन साइट इफ द टू साइट आर कनेक्टेड, राइट? यही पढ़ा है ना हमने? यस। तो ये जो कंडक्टिंग वायर है, ये तो कंडक्टिंग वायर है, कंडक्टिंग वायर में ये ग्राउंड है। पहले तो मैं आपको ग्राउंड के बारे में एक बात बताना चाहूंगा। ये यूनिवर्सल फैक्ट है कि प्रोटॉन्स ट्रेवल नहीं करते, पॉजिटिव चार्जेस ट्रेवल नहीं करते, पॉजिटिव चार्जेस अपनी जगह पे फिक्स रहेंगे, दैट इज कंफर्म, ओके। इट इज द इलेक्ट्रॉन्स विद इन द बॉडी विच ट्रेवल्स, ये भी कन्फर्म बात हो गई। पहले हम समंदर का एक एग्जाम्पल देके देखते हैं, सी का एग्जाम्पल देखे, वी ऑल नो दैट कि अगर समुद्र में से एक दो चार बाल्टी पानी आप निकाल के बाहर फेंक दें या ले जाएं या पी जाएं, डू यू थिंक दैट सी लेवल पे कोई फर्क पड़ेगा? नो फर्क। बट कायदे से अगर कोई इतनी छोटे से चेंज को भी मेजर करने में इंटरेस्टेड है तो वो क्या कहेगा, हाँ जी फर्क पड़ना चाहिए। यस, ये बात भी सही है, लेकिन हमने उस फर्क को नेग्लेक्ट करने के मूड में थे तो हमने नेग्लेक्ट कर दिया। तो हमारा जो अर्थ है, हमारी पृथ्वी जो है, इट इज हैविंग लॉट ऑफ पॉजिटिव चार्जेस एंड लॉट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, एंड अर्थ के अंदर से ही सारे मेटल्स निकल के आते हैं, और मेटल के अंदर हमें लोग पता ही है कि उसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसका मतलब अर्थ इज फुल ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, इसका मतलब अर्थ नेगेटिव चार्ज नहीं हुआ, अर्थ इज फुल ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स बट एट द सेम टाइम इट हैज अ पॉजिटिव चार्जेस इक्वल इन अमाउंट। यानी अर्थ को हम लोग एक न्यूट्रल बॉडी के रेफरेंस में हर बार यूज करेंगे, लेकिन अगर उस अर्थ से थोड़ा बहुत इलेक्ट्रॉन निकाल लिया जाए तो हम कहेंगे यार वो समंदर वाले एग्जांपल के हिसाब से चलेंगे, विल से दैट ओके
अर्थ इज स्टिल न्यूट्रल, बिकॉज इतने से इलेक्ट्रॉन से निकल जाने से अर्थ के ऊपर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। एंड अगर अर्थ को कुछ इलेक्ट्रॉन दे दे तो तभी कहेंगे ओके इट इज स्टिल न्यूट्रल, बिकॉज इतने देने से अर्थ के ऊपर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर कहीं क्वेश्चन के फॉर्म में पूछ लिया जाए, ये एक सवाल मिलेगा आपको इफ यू विल बी डूइंग क्वेश्चंस ऑफ एस सी वर्मा एंड ऑल दैट, कि अगर अर्थ के सरफेस पे इतना चार्ज बढ़ गया तो बताओ अर्थ के ऊपर का चार्ज क्या होगा। तो ठीक है, उस टाइम पे हम मान लेंगे कि फर्क पड़ता रहे, बट इन मोस्ट ऑफ द केसेस वी कंसिडर दैट दिस अर्थ इज हैविंग नो चार्ज, अर्थ इज अ न्यूट्रल बॉडी, चाहे आप इसे इलेक्ट्रॉन निकाल लो या इसको इलेक्ट्रॉन दे दो, इट विल बी टेकन ऑलवेज एज अ न्यूट्रल बॉडी। इतनी बात तो दिमाग में बैठ गई आपके? यस नाउ द अनदर पॉइंट इज कि अगर अर्थ हमारा न्यूट्रल है एंड वी नो इट इज इलेक्ट्रॉन रिच और ये कंडक्टिंग वायर है, तो कंडक्टिंग वायर का एक साइड इलेक्ट्रॉन रिच है तो कहो सर ये तो पॉजिटिव रिच है, कोई बात नहीं, बट पॉजिटिव तो ट्रेवल करेगा नहीं, और ये वाला जो साइट है बी पॉजिटिव, यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी है। तुम कहोगे क्यों सर, इसका इलेक्ट्रॉन तो यहाँ चला गया। हाँ भाई चला गया ना, अभी ये इलेक्ट्रॉन इस प्लस के पास तो नहीं है, नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन कम है और यहाँ इलेक्ट्रॉन ज्यादा नहीं है, बट इसके कंपेरिजन में तो जरूर ज्यादा है। इसके लिए अगर इसके नजरिए से देखो तो जितना प्लस है उतना ही माइनस है यहाँ पे, बट इसके हिसाब से भाई एक एग्जाम्पल दीजिए, मान लिया जाए कि साक्षी को दो चपाती में उनका पेट भर जाता है, तो साक्षी के लिए दो चपाती घर वालों ने दिया, साक्षी दो चपाती खा के न्यूट्रल हो गई। लेकिन सपोज कर लो अगर साक्षी के सामने एक बंदा खड़ा हो जाए जिस बंदे ने चार दिन पांच दिन से खाना नहीं खाया है, तो साक्षी इज न्यूट्रल एंड दैट बंदा इज नॉट न्यूट्रल, ही इज हंग्री। तो उस केस में साक्षी अपने दो चपाती का हिस्सा जो उनको न्यूट्रल करता है वो दो चपाती खाएंगे या उसमें से एक चपाती उस हंग्री आदमी को दे देंगे? दे देंगे ऑब्वियसली। तो ठीक उसी तरीके से अर्थ इज न्यूट्रल बट अर्थ हैज लॉट ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन एंड दिस बॉडी इज नॉट न्यूट्रल, इट इज अ इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट। तो अर्थ क्या करेगी अपने, और बीच में उनको जोड़ने के लिए कंडक्टिंग मटेरियल है, तो अर्थ से इलेक्ट्रॉन निकला इस कंडक्टिंग मटेरियल के थ्रू यहाँ चला गया, यानी कि ये हायर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है और ये लोअर कॉन्सेंट्रेशन साइट है, तो इलेक्ट्रॉन इस कंडक्टिंग वायर के थ्रू यहाँ पहुंच गया, और जब पहुंचा तो उस इलेक्ट्रॉन ने इनके डिफिशियंसी को खत्म कर दिया और वो प्लस माइनस मिलके क्या हो गए, न्यूट्रलाइज हो गए। इसका मतलब दिस हैज बिकम न्यूट्रल, दिस पोर्शन हैज बिकम न्यूट्रल। सो अगर ये कंडक्टिंग साइट हमने जोड़ा हुआ है तो यहाँ भी आप देखो ये न्यूट्रल ग्राउंड साइट है, यहाँ भी भैया अभी न्यूट्रल दिख रहा है और यहाँ अंदर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं। अब जरा एग्जाम्पल, मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ, ध्यान से देखना, ये बॉडी न्यूट्रल थी, यस और नो? यस सर। दोनों लोग अपना माइक ऑन रखो। ये बॉडी न्यूट्रल थी, यस यस राइट। मान लो इसके अंदर 10 प्लस और 10 माइनस है, ठीक है, तो इस ये बॉडी यहाँ पे अभी भी न्यूट्रल है या नहीं है? है सर, अभी भी न्यूट्रल है, 10 प्लस और 10 माइनस है, क्योंकि जो भी चार्ज इसके अंदर है इसके अंदर ही है, अभी भी ये न्यूट्रल है। मैं यहाँ पूछू ये न्यूट्रल है या नहीं है? है अभी है। उसके अंदर 10 प्लस और 10 माइनस ही है, लेकिन फर्क क्या हुआ कि इसके 10 प्लस और 10 माइनस में से यहाँ पे 3 माइनस को साइड कर दिया, 3 प्लस को साइड कर दिया, बाकी 7 प्लस और 7 माइनस अंदर जुड़ा रहा। यहाँ पे क्या हुआ, 4 माइनस को खींच लिया, 4 प्लस को धक्का दे दिया इधर, और 6 प्लस और 6 माइनस अंदर फंसा रहा। नाउ हियर व्हाट हैज हैपेंड, क्या अभी भी इसके अंदर 10 प्लस और 10 माइनस है? नहीं, नो, इसके अंदर 4 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गए, यानी कि अब इसके ऊपर कितने माइनस और कितने प्लस है, 14 माइनस है और 10 प्लस। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या ये बॉडी चार्ज है? यस, आपका आंसर होगा यस। बट अब एक दूसरी बात सुनो, माइक बंद कर लो आप। अब दूसरी बात ये सुनो कि आपसे अगर मैं पूछूं कि क्या बॉडी चार्ज है, आपका आंसर होगा यस, बट आई शुड से नो इट इज स्टिल नॉट चार्ज। व्हाई? क्योंकि ये किसी भी बॉडी की चार्जिंग की बात तब करेंगे जब वो बॉडी आइसोलेटेड हो, अलग हो। क्या तुम्हारे फादर तुमसे ये कह सकते हैं कि जो कुछ है उनका सिर्फ उनका है? एग्जाम्पल के फॉर्म में पूछ रहा हूं मैं, नो ही इज नॉट सपोज टू, इट इज ऑफ योर मदर ऑल्सो एंड इट इज ऑफ योर ऑल्सो। सो
A person, until unless he is isolated, he cannot claim it is his. You are getting it? हाँ, आप एज अ कंप्लीट फैमिली आप कह दें कि ओके लुक आई माई सेल्फ इज आइसोलेटेड फैमिली और दिस आइसोलेटेड फैमिली हैज दिस. सो दैट्स व्हाट द पॉइंट इज. यू नो हियर व्हाट आई एम सेइंग इज कि अगर एक हस्बैंड वाइफ मिलकर कोई प्रॉपर्टी खरीद रहा है तो ये नहीं कह सकता कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, ये हस्बैंड की भी है और ये वाइफ की भी है. वहां किसी की भी नहीं, यहाँ उन दोनों की है. दैट्स व्हाट द पॉइंट. सो हियर इन दिस केस this fellow seems to have some extra charge, but this fellow is not isolated, it is in connection with the ground. to aap is pe pooch le koi ki is pe charge hai ya nahi hai, to aapka answer hai. dekho bhai abhi hum is pe charge ki baat kar nahi sakte. वैसे अगर पूछना चाहो तो हाँ दिख लग जरूर रहा है कि इसके अंदर पर 10 प्लस और 14 माइनस है, बट जो कुछ भी है वो इसका नहीं, ये कनेक्टेड है अभी. तो जब हम कहेंगे कि इन दोनों के लेकर इकट्ठे बात करो, बी एंड ग्राउंड को इकट्ठे लेके बात करो, तब तो बिल्कुल चार्ज नहीं है क्योंकि इसी का इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चला गया है. सो स्टिल ये दोनों मिलकर के अनचार्ज है और इसके चार्ज की बात आप अकेले कर नहीं सकते क्योंकि अभी ये कनेक्टेड है. सो यहाँ एक भ्रम पैदा होता है. ओके वी समबडी समटाइम कैन से इट इज चार्ज. Somebody sometime can say it is not charged because it is not isolated, because it is still in connection with some other body. तो जब connection में है तो हम इकट्ठे पढ़ेंगे और इकट्ठे पढ़ेंगे तो uncharged है. Separately अगर देख पाते हैं इस जगह पे तो ये charged है, but separately देख नहीं सकते क्योंकि it is connected. Unconnected है तो हम इकट्ठे इन दोनों को देखना पड़ेगा और इकट्ठे जब देखेंगे तो they are uncharged, क्योंकि इसी के अंदर का charge तो इधर गया है. Got my point? Yes or no? Yes sir. इतनी बात समझ में आ गई. सो नाउ हियर आई एम सेइंग पॉजिटिव डिसअपीयर्ड व्हाई कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन टू प्लेस फ्रॉम एनजी साइड टू बी साइड. नाउ आई विल टेक यू टू, आप लोगों को ये दिख पा रहा है, ये पोर्शन दिख पा रहा है, ये फिफ्थ पार्ट. यस यस सर. राइट नाउ लुक एट दिस व्हाट आई डिड हियर. मैंने इसमें यहाँ पे इफ यू लुक एट दिस कि जो ये कंडक्टिंग वायर यहाँ पे जुड़ा हुआ था, अब मैंने इस डायरेक्ट डायग्राम में इस कंडक्टिंग वायर को तोड़ दिया. यू सी माई सेंस हियर, आप मेरे को देखिए, मतलब सडनली ब्रेक कर दिया. व्हाई सडनली, व्हाई इट इज सो फास्ट. हम इसको टाइम देंगे ना, धीरे धीरे तोड़ेंगे तो ये जो इसने इलेक्ट्रॉन इसने अपना दिया था वो इलेक्ट्रॉन वापस ले लेगा. तो हम लोग इसको फट से तोड़ देते हैं और जब ये तोड़ देते हैं तो भाई अब इसके अंदर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन तो आ चुका था, वो ट्रैप हो चुका है इसके अंदर. सो नाउ दिस बी इज चार्ज्ड और अब ये बी किस तरीके से चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज है. तो सी आप गौर से देखें, पहले यहाँ पे हमने इसको इसके फील्ड में लाके इसको इंडक्शन किया. इंडक्शन करने से इसके अंदर माइनस प्लस को सेपरेट कर दिया. अगर इंडक्शन नहीं किया होता तो यहाँ पे जो एक डिफिशियंसी दिखाई कि देखो जी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी है और यहाँ इलेक्ट्रॉन रिच है, तो ये डिफिशियंसी दिखाई नहीं देता, कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस बनता ही नहीं, तो फिर उस केस में ये ट्रेवल ही नहीं कर पाता. इसका मतलब ऐसा करके हमने क्या किया, इंडक्शन करके हमने साइट तैयार किए किसके, कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस के, और फिर हमने कंडक्टिंग कंडक्शन का मेथड का इस्तेमाल करके हमने इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करा दिया और फिर हमने इसको आइसोलेट कर दिया. दिस इज हाउ वी हैव मेड द कंडक्टर नेगेटिवली चार्ज्ड. और अब अगर आप यहां देखें, यहां सिक्स्थ में क्या दिखाई दे रहा है आपको, क्या लिखा हुआ है, ए रिमूव्ड. अगर मैं इस ए बॉडी को यहां से हटा दूं तो अभी ये प्लस ऐसे पड़ा हुआ था तो इसने इसके सारे माइनस को अपनी तरफ खींच रखा था, तो अब मैं इसको हटा दूंगा तो ये माइनस क्या होगा, ये चारों तरफ इसके ऊपर सरफेस पे आ जाएगा. तो दिस इज हाउ दिस बॉडी विल बी नेगेटिवली चार्ज्ड. आपके साथ में एक चीज डिस्कस करूंगा कि मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग से यहाँ पे प्लस दिखा रखा है, यहाँ पे भी चारों तरफ प्लस दिखा रखा है. यहाँ इस डायग्राम में एक गलती हुई है क्या, कि जैसे ही ये यहाँ पे जो प्लस दिखाया जा रहा है ये यहाँ पे माइनस दिखाया जा रहा है, कायदे से जैसे ही यहाँ पे ये जब ये कंडीशन आया तो ये सारा प्लस इसका जो है ना इधर आ जाएगा और यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा. सो दिस इज एयर, लेकिन ये स्टार्टिंग में बात नहीं समझाई जा सकती थी, इसलिए मैंने इसको ऐसे ही रखा. बोला कि ओके वंस द चाइल्ड विल अंडरस्टैंड देन आई विल सी दैट. कायदे से इस डायग्राम में ए के बाद जब यहाँ पे आएगा ये बॉडी आएगी तो ये प्लस इस पे चारों तरफ नहीं रहेगा, ये प्लस पूरी तरीके से यहाँ खड़ा हो जाएगा.
और फिर यहाँ माइनस आएगा और यहाँ प्लस आएगा, यानी कि इस डायग्राम में इस स्थिति में ये कहना कि प्लस इधर होगा ये गलत है, बट मैं स्टार्टिंग में इस बात को एक्सप्लेन नहीं कर सकता था, तो दैट्स व्हाई आई टुक इट, आई कैरीड इट आउट एंड फाइनली नाउ आई एम सेइंग ये ऐसे होना चाहिए। जैसे आपने देखा यहाँ पे एक ही साइड में चार्ज है, क्यों? क्योंकि इधर प्लस है, तो इसका भी सारा प्लस यहाँ होगा। हाँ, जैसे इसको हटा देंगे, यानी ये ठीक है भाई प्लस है तो चारों तरफ है, ऐसा क्यों है? ये बहुत बड़ी बात है, ये हम तब सीखेंगे जब गॉस थ्योरम पढ़ेंगे, वहां जाकर के हमें इसका एक्चुअल एक्सप्लेनेशन मिलेगा। सो फिलहाल मैंने ये बोला ये सही है, ये समझने के लिए ठीक था, बट कायदे से जैसे ही यहाँ पे आया ये सारा प्लस इधर दिखना चाहिए था, ये प्लस इधर दिखना चाहिए था, इधर दिखना चाहिए था, इधर दिखना चाहिए था, राइट? आई होप यू गाइस यू हैव टोटली अंडरस्टूड, बोथ ऑफ यू? यस सर। एनी डाउट? नो सर। नो सर। श्योर? यस सर। यस। ओके, ऑलराइट। अच्छा, बोरिंग लग रहा है या इट्स ओके? सर इट्स फाइन। यस। यू आर टोटली इन्वॉल्वड नो? यस सर। यस। चलो, सो नाउ लेट्स गो टू द अनदर स्लाइड। So another sheet has come? Yes, sir. Okay. Now read what is written here. Sakshi? How to make a dielectric. A dielectric. That is type of non-conducting charged. Yes? Yes. तो अभी हमने डिस्कस किया था ना कि नॉन कंडक्टिंग बॉडी दो तरीके की होती है, एंड दो नॉन कंडक्टिंग बॉडी अगर दो तरीके की होती हैं, इफ नॉन कंडक्टिंग बॉडीज आर ऑफ टू टाइप, दैट इज डायलेक्ट्रिक एंड इंसुलेटर। तो अगर हम इसकी बात कर रहे हैं, नॉन कंडक्टिंग बॉडीज की बात कर रहे हैं, तो भाई ठीक है, दैट इज डायलेक्ट्रिक एंड इंसुलेटर। इंसुलेटर का मतलब गुड, ऐसे और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, बट मेजरली वी आर ट्राइंग टू से इंसुलेटर मीन्स गुड। वाई नॉट सर प्लास्टिक? वाई नॉट रबर? Why not cloth? Cotton को हम लोग ज्यादातर insulator मानते हैं, but if it is a woolen body, woolen cloth, then it's not, it's a dielectric. तो हमारे आजू बाजू में जो ज्यादातर चीजें non conducting दिखाई देती हैं, उसमें से mostly dielectrics हैं, right? बहुत few are there जो कि हम लोग insulator की category में डाल सकते हैं। तो जो डायलेक्ट्रिक हैं उसमें ग्लास, पेपर, माइका, सो मेनी लाइक दस, इस तरीके से डायलेक्ट्रिक बॉडी होंगी। अब देखो अखबार जो है वो अभी हमारे लिए डायलेक्ट्रिक है, माइका भी डायलेक्ट्रिक है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो डायलेक्ट्रिक है ये भी दो तरीके का होता है, डायलेक्ट्रिक्स आर ऑल्सो ऑफ टू टाइप। हमें पहचानना आना चाहिए डायलेक्ट्रिक। सो सी आई वुड लाइक टू टेल यू दैट कि मैंने आपको मार्कर का एग्जाम्पल दिखाया था, ये प्लास्टिक है, राइट? दिस कैन बी चार्ज्ड, दिस अ डायलेक्ट्रिक, इट कम्स अंडर रेजिनियस बॉडी, दिस इज रेजिनियस बॉडी, राइट? लेकिन अगर ग्लास की बात करें, कांच की बात करें, तो ग्लास इज सपोज टू बी अ विट्रियस बॉडी। अब ये क्या होता है विट्रियस एंड रेजिनियस? द क्वेश्चन इज ये विट्रियस रेजिनियस होता क्या है? तो जितने भी डायलेक्ट्रिक्स हैं उनको जो हम दो टाइप में डिवाइड करते हैं, उसका मतलब ये है कि एक में इलेक्ट्रॉन, मतलब ऑल्दो दे आर डायलेक्ट्रिक, दे आर नॉट कंडक्टिंग, उनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, बट उनकी भी इच्छा होती है, उनमें से भी कुछ ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि अगर मेरे को कोई इलेक्ट्रिक फील्ड मिला ना तो मैं अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर दूंगा, मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी होते हैं। और ठीक उसी तरीके से कुछ ऐसे डायलेक्ट्रिक होते हैं जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना पसंद करते हैं। तो जब हम इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, when we are talking about कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और इलेक्ट्रॉन गेनिंग की बात कर रहे हैं, तो उस केस में आई शुड टेल यू कि जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी वाले हैं दे आर विट्रियस, और जो इलेक्ट्रॉन गेनिंग टेंडेंसी वाले हैं दे आर रेजिनियस, उनको हम रेजिनियस कहते हैं। लाइक पॉलिथिन और विट्रियस के केस में मैंने ग्लास का जिक्र किया, रेजिनियस में कैट स्किन, वुलन क्लोथ, एबोनाइट, रबर, ये सब रेजिनियस है। इज दैट ओके नाउ? सो दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से कि आपने
कल मेरे से कल जब मैं क्लास ले रहा था तो वासु ने मेरे से एक सवाल पूछा पूरे ग्रुप में, तो उसने सवाल पूछा कि सर बैलून को हम लोग अपने सर पे ऐसे बाल पे रगड़ते हैं कुछ देर तक और फिर हल्के से दीवार पे ले जाकर रखते हैं तो वो चार्ज हो जाता है, आई मीन अटैच हो जाता है, क्या रीजन है? वही बैलून को आप बाल से रगड़ोगे, बैलून के सरफेस पे कोई चार्ज आ जाएगा, उस चार्ज की वजह से वो दीवार पे, कौन से दीवार पे जो कि स्मूथ है वो नहीं, थोड़ा बहुत रुखड़ा है वहां पे, वो उसके साथ जाके क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा, कुछ टाइम के लिए चिपक जाता है। सो दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से दैट डायलेक्ट्रिक इज विट्रियस एंड रेजिनियस, और इन डायलेक्ट्रिक को मैंने यहाँ पे क्लासिफाई कर दिया कि एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होना चाहिए और इलेक्ट्रॉन गेनिंग होना चाहिए, और इन डायलेक्ट्रिक को चार्ज करने के लिए हमारे पास दो मेथड है, एक है बाय रबिंग, बाय रबिंग, और दूसरा है इंडक्शन कंडक्शन। तो इंडक्शन कंडक्शन तो हमने पढ़ ही लिया, जो मेटल बॉडी है वहां पे हम जो न्यूट्रल मेटल बॉडी रखा था वहां पे हम न्यूट्रल डायलेक्ट्रिक रख देंगे और साथ में हम क्या रख देंगे, एक चार्ज बॉडी रख देंगे, तो इंडक्शन तो उसमें भी हो जाएगा और फिर बाद में हम उसको भी कंडक्ट कर लेंगे। सो दिस इज व्हाट वी कैन डू इट। सो हियर व्हाट आई एम सेइंग इज कि विट्रियस एंड रेजिनियस बॉडी की चार्जिंग कैसे करेंगे, यानी कि रब करके रबिंग से कैसे किसी को चार्ज किया जाएगा। तो रबिंग मेथड से जब चार्ज करने की बात करेंगे तो वी आर गोइंग टू डील विद दैट। नाउ सी प्रीता, आपको ये दिख रहा है क्या लिखा हुआ है, ये टेल मी व्हाट इज द नेम इट इज, इट हैज बीन गिवन सर AR, AR नहीं AV, दिस इज AV, दिस इज AV एंड दिस इज BR। तो मैंने यहाँ V और R इसलिए दिखाया आपको, यहाँ V का मतलब विट्रियस है और R का मतलब रेजिनियस, सिर्फ ये मैंने दिखाया। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि लुक, कि अगर हमने दो दो नॉन कंडक्टिंग, दो डायलेक्ट्रिक लिया है जिसमें से एक विट्रियस और एक रेजिनियस है, तो विट्रियस और रेजिनियस बॉडी में ध्यान रखना कि दो नॉन कंडक्टिंग को रब करके चार्ज करने में प्राइमरली रिक्वायरमेंट क्या है कि भैया एक विट्रियस होना चाहिए और एक रेजिनियस। अगर आपने AV और BV कर लिया होता या AR और BR कर लिया होता तो इनको रगड़ने से कभी चार्ज नहीं मिलेगा। You understood this? यानी कि मैं एक मार्कर को और दूसरे पेन के साथ कितना भी रगड़ लूं, they are not going to be charged. So एक vitreous और resinous होना चाहिए। एक स्केल को दूसरे स्केल के साथ आप रगड़ के चार्ज कर सकते हो? नहीं। एक कागज को दूसरे कागज के साथ रगड़ के उसको चार्ज कर सकते हो? नहीं। So it means AV और BR, ये बहुत मतलब बहुत meticulously मैंने इन चीजों को प्लान किया ताकि मैं अपने स्टूडेंट्स के दिमाग में ये सारी बातें डाल दूं। राइट, दिस आर वेरी फाइन नॉलेज वन शुड हैव सो दैट वो आगे जाकर के उसको डिफिकल्टी ना हो समझने में। तो ये विट्रियस है और रेजिनियस बॉडी है और मैंने इन दोनों को अलग अलग बॉडीज को लेके आया और इनको रगड़ूंगा। तो देखो जो ये जो विट्रियस है, मैंने बोला ये न्यूट्रल है बट इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन इज हाई। अब बड़ी अजीब सी बात है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करना चाहता है। तो भाई कोई भी इलेक्ट्रॉन तभी डोनेट करना चाहेगा ना जब उसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा। तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो उसको न्यूट्रल क्यों नहीं कह देते? ना बाबा, ये न्यूट्रल है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर प्लस भी ज्यादा है और माइनस भी ज्यादा है। प्लस इमूवेबल चार्ज है, मतलब वो मूव नहीं कर सकता। इलेक्ट्रॉन मूवेबल चार्ज है, तो अगर हम मूवेबल चार्ज के नजरिए से देखें तो इसके पास इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन हाई है और इसके पास इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन कम है, चूंकि ये इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करता है। दोनों न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल है। बट अगर हम इनको और इनको आपस में कंपेयर करें, नॉट इन टर्म्स ऑफ इमूवेबल चार्ज, इन टर्म्स ऑफ मूवेबल चार्ज, दैट इज इलेक्ट्रॉन, देन वी विल से दैट क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा और इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन कम है। और ऐसे दो बॉडीज को अगर आपने कॉन्टेक्ट में लेके आया और आपने रगड़ दिया, आप दोनों लोग एक काम करो, लुक एट मी, सी आई एम टेकिंग माय दिस टू पाम्स टुगेदर एंड रबिंग, डू इट, करो। करने से क्या हुआ? हीट प्रोड्यूस हुई, राइट? तो आप देखो कि अगर AV और BR को हमने आपस में रगड़ दिया तो होगा क्या? रबिंग करने से फ्रिक्शन होएगा, फ्रिक्शन से हीट बनेगा, और वो हीट करेगा क्या? अगर मैं इस AV और BR को कांटेक्ट में लेके आता ना बिना और रब नहीं करता, तो ये ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करना चाहता है, ये भी इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है, बट दे आर नॉट फीलिंग लाइक कि ट्रांसफर करें, क्योंकि उनको कोई एक्साइट करने वाला चाहिए, है डिफरेंस, क्योंकि वो नॉन कंडक्टर है, कंडक्टर नहीं है, इजी है भैया उनका ट्रांसफर और मूवेशन।
तो इसका मतलब हमें ये हीट पैदा करके उस एक्ट को करने के लिए हम लोग एक आई शुड से इन्फ्लुएंसर के फॉर्म में वो एनर्जी आती है, वो एनर्जी आसान बना देती है इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर। तो हमने यहाँ रबिंग करेंगे, और जितना ज्यादा रबिंग करने से एक बात और देखो, जब आपने इस पाम को इस पाम के साथ कनेक्ट किया तो सिर्फ इतना एरिया इतने एरिया के कॉन्टेक्ट में है, लेकिन जब पाम को ऐसे करते हो तो एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट बढ़ जाता है, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट बढ़ जाता है। जब ए वी और वी आर को रब करोगे तो एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट भी बढ़ जाएगा, इससे एक फायदा और भी होगा, हीट ज्यादा पैदा होएगा, और दूसरी बात ज्यादा जगह से इलेक्ट्रॉन निकल करके दूसरी साइड में ज्यादा जगह में जाएंगे। सो दिस इज वॉट वी हैव डन कि यहाँ पे जब हम रबिंग करते हैं तो फ्रिक्शन होता है, हीट पैदा होता है, इससे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर इजियर हो जाता है और इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाता है। किससे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा बच्चा? वी से, विट्रियस से। किस में जाएगा? रेजिनियस में। तो V वाली क्या बन जाएगी? पॉजिटिव। और B R वाली क्या बन जाएगी? नेगेटिव। यस, सो दिस इज हाउ। तुम कहोगे सर फिर तो आपको यहाँ भी ऐसे दिखाना चाहिए कि प्लस इधर और माइनस इधर दिखना चाहिए। हाँ, ये स्टार्टिंग में ऐसा होगा, लेकिन थोड़ा दूर कर देने के बाद फिर क्या हो जाएगा, वो पूरी तरफ उस पे पूरी तरीके से माना चाहेगा, उस पे पूरी तरीके से प्लस आ जाएगा। दिस इज हाउ दिस विल हैपन। सो हमने यहाँ पे रबिंग करके चार्ज कर दिया। ध्यान से सुनना, हम दो नॉन कंडक्टिंग, दो डायलैक्ट्रिक में एक विट्रियस और एक रेजिनियस होगा तभी रब करेंगे। अगर दोनों रेजिनियस है तभी कुछ नहीं मिलेगा रगड़ने से, सिर्फ हीट पैदा होगा। जैसे हमने इन हाथों को रगड़ा, सिर्फ हीट पैदा हुआ, ऐसा थोड़ी हुआ कि दोनों हाथ चार्ज हो गए, ऐसा नहीं हुआ। तो दो रेजिनियस और दो विट्रियस को रब करने से चार्ज नहीं होता। अब अगर एक मेटल को अगर नॉन, जैसे आपने एक रॉड ले लिया, मेटल रॉड ले लिया, और उसको आप ना किसी उलेन क्लोथ के साथ रब कर दीजिए, तो वी बिलीव कि थोड़ा बहुत चार्ज ट्रेवल हो सकता है। बट टू मेटल्स के केस में, अगर दो मेटल को आपने कांटेक्ट में ला दिया और उनको रगड़े, तब क्या होगा सर? व्हाट विल हैपन इन केस ऑफ टू मेटल्स व्हेन वी आर गोइंग टू रब? बेटा मेटल को, नो आई शुड टेल यू, मेटल को जब कॉन्टेक्ट में लेके आओगे तो कॉन्टेक्ट में मेटल को लाते हैं, अगर वो दोनों मेटल कॉपर के हैं तब तो भाई कुछ नहीं होने वाला, दोनों आयरन के है तब भी कुछ नहीं होना, बट एक कॉपर और एक आयरन का है तो ऑलरेडी उनके पास इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंट है। भैया आयरन से कॉपर में इलेक्ट्रॉन चला जाएगा या कॉपर से आयरन में इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, जिसकी भी ज्यादा होगी। तो जैसे ही मेटल को कॉन्टेक्ट में लाएंगे तो इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन जिधर हायर है वहां से इलेक्ट्रॉन लोअर साइड में चला जाएगा। तो रबिंग करने का वहां कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो तो कॉन्टेक्ट में आने से ही इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो जाना। रबिंग विल जस्ट प्रोड्यूस मोर हीट, दैट्स ऑल। वहां ट्रांसफर के लिए हमें किसी एक्स्ट्रा एनर्जी की जरूरत नहीं है मेटल के केस में। एंड द टाइम यू टेक द मेटल्स, जैसे ही अभी मेटल मेटल को कॉन्टेक्ट में लिया, किसने अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया, एंड द टाइम यू टेक मेटल सेपरेटेड, उन्होंने वो अपना इलेक्ट्रॉन जो दिया था वो अपना खींच भी लेना है। मतलब मेटल को अगर कॉन्टेक्ट मिला के सेपरेट करोगे, कॉन्टेक्ट मिलाओगे, तो फिर तो वो एक एंटिटी बन गए, फिर एक का इलेक्ट्रॉन दूसरे में जरूर चला जाएगा, बट दोनों में से कोई भी चार्ज नहीं माना जाएगा। और सेपरेट कर दिए तो उन्होंने अपना अपना इलेक्ट्रॉन जिसको जो जिसने दिया था वो खींच लेगा। तो मेटल को रब करके चार्ज नहीं किया जा सकता। हाँ, मेटल को कांटेक्ट में ला करके चार्ज को ट्रांसफर कराया जा सकता है। लेकिन आपने नोटिस किया होगा कि जब मेटल को, आप लोगों को ना आज से 10-12 साल पहले 12th क्लास में एक सिलेबस हुआ करता था जिसको हम लोग थर्मो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते थे, और वहां पे एक सपोज करो आप देखिएगा, ये एक आर्क मैंने बनाया, लेट सपोज ये कॉपर मेटल है और मैंने ये एक दूसरा आर्क बनाया, ये सपोज करो आयरन मेटल है, और कॉपर और आयरन को ऐसे जोड़ देंगे और ये वाली जगह को मैं गर्म कर दूं और इस वाली जगह को ठंडा रखूं, तो पता चलेगा इसमें करंट पास होगा। तो ये टॉपिक पढ़ना होता था हम लोगों को, राइट? उसको थर्मो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते थे, और ये जो कॉम्बिनेशन है उसको थर्मोकपल कहा जाता था। तो अभी भी वो सिलेबस फिजिक्स में है, बट नाउ इट हैज बीन ब्रॉट इन द हायर क्लासेस, आपके सिलेबस से बाहर निकाल दिया। Now here what I mean to say that the two conductors when brought in contact charge will transfer, but still they are not charged, and when you separate जो charge transfer हुआ था वो वापस ले जाएगा, यानी कि conductor को rub करके charge नहीं किया जाता, वो तो already transfer करने के लिए तैयारी के mood में है। So till now I have made you understand कि how conducting bodies को और non-conducting bodies को कैसे charge किया जा सकता है। Sir, हाँ, एक doubt है कि हमने जब ये विट्रस वाले को और रेजिनस वाले को जब हमने रब किया आपस में,
तो हमने इमूवेबल चार्जेस के बेसिस पे हमने डिसाइड किया कि कौन उसको गेन करेगा और कौन लूज करेगा. लेकिन जब ये गेन और लॉस हो गया इलेक्ट्रॉन्स का, या हाँ इलेक्ट्रॉन्स का गेन और लॉस जब हो गया, उसके बाद जो हमने चार्जेस लिखे हैं वो तो ठीक है, बट उसके अंदर जो इमूवेबल चार्जेस है, जो पॉजिटिव प्रोटॉन्स थे, वो दोनों में सेम ही है. यस यस, बट यू सी यहाँ पे जितने इमूवेबल है इमूवेबल है वो तो सेम रहेंगे, बट ये जो चार्जेस लिखे हैं वो मूवेबल चार्जेस की वजह से लिखे हैं. तो इसके अंदर जितना इमूवेबल था उतना ही मूवेबल था पहले, यहाँ भी जितना इमूवेबल था उतना ही मूवेबल था यहाँ पे, लेकिन अब इसका मूवेबल कम हो गया और इसका मूवेबल ज्यादा हो गया. तो यहाँ मूवेबल में कौन था, इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गया इसलिए इसके ऊपर माइनस हो गया. इसका इमूवेबल में मूवेबल में इलेक्ट्रॉन कम हो गया तो इसका इमूवेबल चार्ज ज्यादा हो गया, इसका मतलब टोटल चार्ज इस पे क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया. ठीक है सर, गॉट इट? यस सर. सो इतनी बात हमने डिस्कस कर ली. अब हम लोग एक लास्ट स्लाइड लास्ट शीट डिस्कस करने जा रहे हैं आज के लिए, और उसका सिर्फ हाफ ही डिस्कस करेंगे एंड देन विल बी अलोंग विद द क्लास, यानी कि अगली क्लास में हम लोग सब साथ चलेंगे. सो एक मिनट बेटा, जरा लाइट ऑन करने दो, जस्ट होल्ड. What I'm saying is ki, now this is saying ki, this a body can be charged either by losing electrons or by accepting electrons. तो यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है. हमने ये सीख लिया कि कंडक्टिंग हो नॉन कंडक्टिंग हो, उसको हम लोग चार्ज कैसे करते हैं, कैसे उसके या फोटो इलेक्ट्रिक करके या थर्मियोनिक मिशन से कैसे हम लोग उसके इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं, और अगर हमें उसको इलेक्ट्रॉन देना है तो हम लोग कैसे इंडक्शन करके काम करते हैं. एक बात आपसे, एक मिनट, बिफोर आई शुड गो, एक चीज मैं चाहता हूँ कि आई शुड नॉट फॉरगेट टू डिस्कस अदरवाइज. आई वांट टू लेट यू नो दैट कि हमने यहाँ पे इंडक्शंस में पढ़ा है कि कैसे हम चार्ज करते हैं. अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि अगर मैं इस मेटल को हमने यहाँ पे क्या किया, नेगेटिवली चार्ज किया, इस मेटल को हमने नेगेटिवली चार्ज किया. अगर मैं इस नेगेटिवली चार्ज बॉडी को उठा करके, अब ये जो बी है, इस बी को उठा करके यहाँ रख दूँ और यहाँ पे एक बॉडी सी लेके आ जाऊं, न्यूट्रल, तो सी यहाँ होएगा, सी यहाँ होगा, सी यहाँ होगा, सी यहाँ होगा और यहाँ सी आएगा, तो अब बताओ सी क्या होगा इस टाइम पे, पॉजिटिवली चार्ज, राइट? ओके, सो दैट्स व्हाट द पॉइंट इज, कि अगर आप यहाँ नेगेटिव रखोगे तो यहाँ पे साइन प्लस होगा, यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा, यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा और यहाँ माइनस होगा, और तब उस केस में यहाँ माइनस होगा तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ चला जाएगा. अभी क्या हुआ था, इलेक्ट्रॉन ऐसे आया था, अब यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन चला जाएगा. तो इसका मतलब कि हम लोग, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मेटल को पॉजिटिवली चार्ज करना तो हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी कर सकते हैं, थर्मियोनिक भी कर सकते हैं एंड इंडक्शन भी कर सकते हैं, इंडक्शन कंडक्शन भी कर सकते हैं. और अगर निगेटिवली चार्ज है तो हमारे पास सिर्फ एक ही मेथड है, क्या, दैट इज इंडक्शन एंड कंडक्शन. नॉन कंडक्टिंग बॉडी को रब करके भी चार्ज कर सकते हैं एंड वी कैन यूज इट बाई दिस मेथड ऑल्सो. So this is what I wanted to tell you. Now let's come to the slide which we, the sheet which we were discussing. So we say that a body can be a body can be charged either by losing electrons or by accepting electrons. No doubt about this. Why not protons? तो हमने डिस्कस कर लिया कि प्रोटॉन्स लैटिस के अंदर फिक्स एटम्स के पास होते हैं, न्यूक्लियस कहीं नहीं ट्रेवल करता है. तो लैटिस होता है तो एटम होता है, एटम के अंदर न्यूक्लियस है, प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर, तो दे आर नॉट गोइंग टू ट्रेवल. नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज और बॉडीज हैविंग चार्ज, तो मैंने एक एग्जाम्पल डिस्कस किया था कि पैसा और पैसे वाले में क्या फर्क है. तो पैसा वाला और पैसे में फर्क यह है कि पैसा नाउन है और पैसे वाला एडजेक्टिव है. यानी कि somebody who acquires that noun, that money, then that money, that noun becomes adjective for that fellow because he is having that noun. So ठीक उसी तरीके से एक बॉडी है जिसने कोई कैरियर इलेक्ट्रॉन को अपने पास ज्यादा मंगा लिया, so it has acquired electrons, so it has become negatively charged.
और अगर किसी ने इलेक्ट्रॉन दे दिया तो वी से दैट ओके इट हैज लॉस्ट इलेक्ट्रॉन सो इट इज अ पॉजिटिवली चार्ज. द आईडिया इज दैट कि वो प्रॉपर्टी चार्ज बॉडी की जो है वो किसके वजह से है, चार्ज के वजह से. तो चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़े या बॉडी हैविंग चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़े, दोनों एक बात है, ये ध्यान रखना. चार्ज की प्रॉपर्टी, चार्ज की कोई प्रॉपर्टी नहीं अंटिल अनलेस समबडी हैज एक्वायर्ड दैट. सो चार्ज बॉडी की प्रॉपर्टी पढ़ना या चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़ना, बात समझ में आ गई. नाउ वी आर सेइंग चार्ज इज अ स्केल ऑफ फिजिकल क्वांटिटी. पहली बात, फिजिक्स में फिजिकल प्रॉपर्टी एंड फिजिकल क्वांटिटी की बात होती है. फिजिकल प्रॉपर्टी बहुत सारे होते हैं, फिजिकल क्वांटिटी उसको कहते हैं जिस फिजिकल प्रॉपर्टी को मेजर किया जा सकता है, वो फिजिकल क्वांटिटी बनता है. तो चार्ज मेजरेबल है, इसका मतलब वो एक स्केलर फिजिकल क्वांटिटी, और चूंकि वो स्केलर है इसका मतलब उसका एडिशन सब्ट्रैक्शन जैसे नंबर का होता है वैसे कर सकते हैं. तो चार्ज इज अ स्केलर फिजिकल क्वांटिटी एंड देयर एडिशन सब्ट्रैक्शन फॉलो अलजेब्रा ऑफ नंबर्स. ये पॉइंट मैंने अपने तरफ से ऐड किया है. मैंने बहुत जगह देखा है इतने सालों से पढ़ाने के बाद कि एक सवाल के फॉर्म में कहीं पे आ जाता है कि एक बॉडी है जी ए और दैट बॉडी हैज लॉस्ट इट्स इलेक्ट्रॉन, तो बताओ इसके मास में क्या फर्क पड़ा. तो बताओ आपसे ये सवाल पूछा जाएगा कि बॉडी ने कुछ इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, उसका मास कम होगा, ज्यादा हो जाएगा या सेम रहेगा? सर सेम रहेगा. यस, ये आंसर कहना कि सेम रहेगा, इट लुक्स गुड, नथिंग रॉन्ग. इट लुक्स गुड, नथिंग रॉन्ग. बट अगर किसी खास कंडीशन में, स्पेशल कंडीशन में पूछा जाए जहां पे छोटा सा मास का चेंज भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, जैसे कि जब हम मॉडर्न फिजिक्स पढ़ेंगे जहाँ पे एटॉमिक न्यूक्लियर सेमीकंडक्टर पढ़ेंगे, वहां पे छोटा छोटा मास में चेंज होने से भी बहुत बड़ा बड़ा काम हो जाता है, तो वहां पे हम कहेंगे मास में चेंज होगा. फॉर एग्जाम्पल टूडे यू बोथ हैव गोन टू बाथरूम फॉर गेटिंग अ बाथ. तो मैं पूछूं कि बाथरूम में जाने के पहले जो आपका मास था और बाथरूम से निकलने के बाद जो आपका मास आया, दोनों मास में सेम कोई फर्क है या नहीं है? आपका आंसर होगा कोई फर्क नहीं है सर, बट यू हैव लॉस्ट सम हेयर, कुछ बाल गिर गए होंगे, बॉडी के बहुत सारे डर्ट आपने वॉश कर दिए होंगे, तो ऐसा तो है नहीं कि उसके पास मास नहीं था. सो दैट मास हैज बीन लॉस्ट. सो नाउ डिपेंड्स कि हम लोग एक बड़े मास के कंपैरिजन में छोटे से मास को निग्लेक्ट करना चाहते हैं तो कहते कोई फर्क नहीं पड़ा, बट अगर हम उसी पे फोकस करना चाहते हैं देन वी विल सी दैट कि ओके देयर इज अ चेंज इन मास. तो ये मैंने डबल टिकर के लिखा हुआ है बहुत अलर्ट मैसेज के साथ कि देखो भाई चार्ज और चार्ज कैरियर मे हैव मेजरेबल और नेग्लिजिबल मास. कि जब हम कभी उसी की बात करते हैं जहां उसके मास को ही ध्यान रखना है तो हमें उसके मास को नेग्लेक्ट नहीं करना पड़ना पड़ेगा, राइट? एंड देन चार्जेस आर क्वांटाइज्ड, चार्जेस फॉलो कंजर्वेशन प्रिंसिपल एंड लाइक चार्जेस रिपेल अनलाइक अट्रैक्ट. तो ये सब टॉपिक हम लोग अगली क्लास में स्टार्ट करेंगे, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज. कल हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज एंड ऑल दैट. इज दैट ओके नाउ? तो अब आप मुझे बताओ कि कुछ अभी तक हम लोगों ने करीब 7.5 में, ये तो 8 है ही, बल एक जीरो शीट में डिस्कस था, 8 शीट हमने डिस्कस किया. डू यू हैव एनी प्रॉब्लम? नो सर. Are you sure? Yes, sir. Yes, sir. Chalo.